أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. آج جو ہے وہ ہم AS کی اور جتنے آرگینک کیمسٹری ہے اس کا ایک کریش کورس کا لیکچر اسٹارٹ کرنے والے ہیں، جس میں ہم پوری کی پوری جتنی بھی آرگینک کیمسٹری AS کی ہے وہ ہم آج انشاءاللہ اسٹڈی کر لیں گے، ٹھیک ہے؟ سو وداؤٹ ویسٹنگ اینی فردر ٹائم، یہ کافی لمبا لیکچر ہونے والا ہے انشاءاللہ، اور میری آپ سے بس گزارش ہے کہ اینڈ تک میرے ساتھ رہیے گا، پوری جو ہے نا وہ آپ نے ہمت نہیں ہارنی، ٹھیک ہے؟ سب سے پہلے جو ہے وہ ہم اسٹارٹ کرتے ہیں، یہ یاد رکھیے گا کہ یہ میں بھی آپ کے ساتھ بیٹھا ہوا ہوں، اور آپ نہ میں آپ کا ساتھ چھوڑوں گا اور نہ آپ نے میرا ساتھ چھوڑنا ہے. سب سے پہلے ہم اسٹارٹ کرتے ہیں، تو ہم یہاں سے اسٹارٹ کریں گے، ہم اسٹارٹ کرتے ہیں فنکشنل گروپ سے، وہی فنکشنل گروپ کیا ہوتا ہے. تو فنکشنل گروپ کیا ہوتا ہے جی؟ اٹ از دی ریئیکٹو پارٹ آف اے مالیکیول، ٹھیک ہے؟ اب جو جو فنکشنل گروپس آپ کو آتی ہیں ان کے نام بتا دے جائیں. سب سے پہلے ہے الکین، ٹھیک ہے؟ الکین کا کوئی فنکشنل گروپ ہوتا ہے؟ سو اٹ ہیز نو فنکشنل گروپ، ٹھیک ہے؟ کیوں؟ ابھی دیکھیے گا. اچھا جی، الکین کا کوئی فنکشنل گروپ نہیں ہوتا کیونکہ اس میں سارے کاربن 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 کاربن، ٹھیک ہے؟ یہ یہاں پہ جو یہاں پہ ڈیش ہے، یہاں پہ ہائیڈروجن اٹیچ ہے، میں بنا نہیں رہا، ٹھیک ہے؟ سیم بانڈز ہے، ٹھیک ہے؟ کسی میں تو اس میں کوئی ڈفرینٹ نہیں ہے، تو اس میں کوئی فنکشنل گروپ نہیں ہوتا. دوسری یہ دیکھیں الکینز میں کیا ہوتا ہے. سو الکینز میں یہ انسیچوریٹڈ ہوتے ہیں، یہ بات یاد رکھیے گا، میں ریپیٹ نہیں کروں گا. اور اس میں جو ہے وہ دیکھیے گا سی ہے یہاں پہ ہائیڈ، ہائیڈروجن ہے، ہائیڈروجن ہے سی، ہائیڈروجن ہے، ہائیڈروجن ہے ڈبل بانڈ سی، ہائیڈروجن ہے سی ایچ ایچ ایچ، ٹھیک ہے؟ اس میں جو ہے وہ آپ کا جو فنکشنل گروپ ہے وہ یہ سی ڈبل بانڈ سی ہے، جس کو میں نے یلو ہائی لائٹ کیا تھا، سی ڈبل بانڈ سی الکین. اس کے علاوہ دیکھیے گا آپ ہیلوجن اور الکین، تو ہیلوجن اور الکین میں آپ کا جو فنکشنل گروپ ہوتا ہے اٹ از دا سی اینڈ بانڈیڈ ود این ایکس، اینڈ ایکس کین بی فلورین کلورین برومین آیوڈین، ٹھیک ہے؟ تو یہ جو ہے یہ آپ کا ہیلوجن اور الکین فارم ہو رہا ہے. نیکسٹ دیکھیں الکوہول، الکوہول میں کیا ہوگا؟ سی بانڈیڈ وتھ او ایچ، ٹھیک ہے؟ تو یہ الکوہول کے، اس میں ہم جب الکوہول کریں گے اس میں جو پرائمری الکوہول، سیکنڈری الکوہول، ٹرشری الکوہول میں بتاؤں گا، ٹھیک ہے؟ اسی طرح ہیلوجن الکین میں بھی پرائمری ہیلوجن الکین، سیکنڈری وغیرہ میں چیزیں بتاؤں گا، ٹینشن نہیں لینی آپ نے، اسی ٹاپک میں بتاؤں گا. اچھا جی، جو نیکسٹ چیز ہے ہمارے پاس وہ ہے امائنس، ٹھیک ہے؟ امائنس میں کیا ہوتا ہے جی؟ سی اور این، یہ جو گروپ ہے نا اس کو ہم امائن کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ اور یہ کاربن کے ساتھ یہ ہائیڈروجن اٹیچ ہو. اب آف کورس اب ہم فار دی سیک آف دی جسٹ فار دی سیک آف ریویژن ہم یہ کہتے ہیں کہ یہ جو نائٹروجن ہوگا نا اس کے ساتھ دو اٹیچ ہوتے ہیں آپ کے ہائیڈروجن ایچ ٹو، اینڈ دا فنکشنل گروپ از دس سی این بانڈ، ٹھیک ہے؟ نیکسٹ از نائٹرائل، نائٹرائل اس میں یہ ہوتا ہے سی ٹرپل بانڈ این، اس کے بعد امائڈ، اور اس میں سی ٹرپل بانڈ او این، ٹھیک ہے؟ یہ جو لنکیج ہے نا یہ سی ٹرپل بانڈ او این، دس از امائڈ، اس کے ساتھ جو ہائیڈروجن
हाइड्रोजन अटैच होंगे, दे आर नॉट पार्ट ऑफ द अमाइड लिंकेज, ठीक है। और ये जो आपके पास सी डबल बॉन्ड ओ है, इसको हम कार्बोनाइल कहते हैं, जो अब हम डिस्कस करते हैं। कार्बोनाइल, कार्बोनाइल में आपके पास दो चीजें होती हैं, दो चीजें होती हैं, एक होती है एल्डिहाइड एंड द नेक्स्ट इज कीटोन। एल्डिहाइड में आर सी डबल बॉन्ड ओ एच है, और ये जो सी एच सी डबल बॉन्ड ओ एच है, इसको सी एच ओ लिखते हैं, आर सी एच ओ, ठीक है। लेकिन ये कैसे आर सी एच ओ, कीटोन में आर सी डबल बॉन्ड ओ और आर डैश दोनों साइड से एल्काइल ग्रुप्स प्रेजेंट होने चाहिए, ठीक है। इसके अलावा एक और फंक्शनल ग्रुप जो आता है वो है आपके पास कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड। कार्बोक्सिलिक एसिड में सी डबल बॉन्ड ओ ओ एच होता है, ठीक है। यहाँ पे फॉर एग्जाम्पल हम सी एच थ्री लिखते थे, इसमें जो रिएक्टिव पार्ट है ना वो सी डबल बॉन्ड ओ ओ एच है, ठीक है। और यही रीजन है जिसकी वजह से ये कार्बोनाइल नहीं है, क्योंकि इसमें सी डबल बॉन्ड ओ ओ एच रिएक्टिव पार्ट है। अगर सी सिर्फ सी डबल बॉन्ड ओ रिएक्टिव पार्ट होता है तो वो कार्बोनाइल होता है। बहुत से स्टूडेंट क्वेश्चन पूछते हैं कि ये क्यों नहीं है कार्बोनाइल, क्योंकि इसमें जो रिएक्टिव पार्ट है वो सी डबल बॉन्ड ओ एच है। लास्ट फंक्शन ग्रुप देखते हैं एस्टर, और एस्टर में क्या होता है जी, एस्टर है आपके पास एच सी डबल बॉन्ड ओ ओ सी एच थ्री, और ये है सी डबल बॉन्ड ओ और सी, ठीक है। सी ओ ओ सी इज द एक्टिव पार्ट, और ये इसका फंक्शन ग्रुप। अच्छा, हम ये करेंगे कि ये काफी लंबा हो जाएगा लेक्चर, तो हम बीच में ब्रेक्स लेते रहेंगे, ठीक है। पहली ब्रेक जो होगी वो नेमिंग के बाद होगी, ठीक है। फिर उसके बाद हम देखते हैं कि नेक्स्ट ब्रेक कब होगी। तो अब हम जो है ये फंक्शनल ग्रुप हो गए, अब हम नेमिंग नोमेनक्लेचर की तरफ आते हैं। सो यहाँ पे लिखेंगे नेमिंग। बेटा नेमिंग में बहुत डिटेल में तो करवा नहीं सकता, क्योंकि हमारे पास इतना टाइम नहीं और एक क्रैश कोर्स है। तो मैं हर फंक्शनल ग्रुप की दो दो तीन तीन एग्जांपल्स करवा के नेमिंग को खत्म कर लूंगा। पहली देखिएगा, हमारे पास जो पहली एग्जांपल है वो है सी एच थ्री सी एच सी एच थ्री सी एच सी एच थ्री सी एच थ्री, ठीक है। अब इसकी नेमिंग करनी है तो हम नेमिंग इसकी इस तरह करते हैं कि सबसे पहला जो रूल था नेमिंग का वो था सिलेक्ट द लॉन्गेस्ट कार्बन चेन। सो यहाँ से हम स्टार्ट, अब रूल ये है कि हमें टर्मिनल एंड से स्टार्ट करना है। तो फॉर एग्जांपल हम कहते हैं कि हम इस टर्मिनल से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। सो हम इस टर्मिनल से स्टार्ट करते हैं और वन टू थ्री फोर, सो दिस इज वन पॉसिबिलिटी। द अदर पॉसिबिलिटी इज वन टू थ्री फोर, ऐसे भी जा सकते हैं, ठीक है। अगर मैं ये वाली ले लेता हूँ और नंबरिंग जब करोगे तो वन टू थ्री फोर, ठीक है। और इसका नाम क्या होगा, टू थ्री डाई मिथाइल ब्यूटेन, ठीक है। इसका स्केलेटल फॉर्मूला, अच्छा मैं कोशिश करूंगा कि स्केलेटल फॉर्मूला साथ साथ ही करा दूं, ताकि आपको ना एकदम हमारे ज्यादा टाइम, क्रैश कोर्स है। तो मैं स्केलेटल फार्मूला इसका अगर बनाने को कहूँ तो कैसे बनाओगे, देखो ये और ये नीचे ये ऊपर, सो ये इसका स्केलेटल फार्मूला। अब ये वाला स्केलेटल फार्मूला देखो, वन थ्री फोर सिक्स और ये। अब इसकी नेमिंग करें तो कहाँ से नेमिंग करेंगे, वहां से नेमिंग करेंगे जहां से ब्रांच सबसे क्लोज है, ठीक है। अब मोस्टली स्टूडेंट्स का ख्याल ये होता है कि भाई मैं ये वाली स्ट्रेट चेन ले लूं,
तो ये लॉन्गेस्ट कार्बन चेन होगी? नहीं, आपने एक टर्मिनल से शुरू करें, फॉर एग्जांपल यहाँ से शुरू करते हैं। अब देखें कि लॉन्गेस्ट कहाँ तक जा रही है। मैं अगर स्ट्रेट वाली लेता हूँ ना, जो अभी मैंने पॉसिबिलिटी बताई, तो ये 1 2 3 4 5 6 है, मगर 6 जो है वो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये लॉन्गेस्ट कार्बन चेन नहीं है। तो क्या दूसरी पॉसिबिलिटी कौन सी होगी, तो वो आप देखिएगा। 1 2 3 4 5 6 7, तो ये 7 है। 1 2 3 4 5 6 7, सो दिस इज द लॉन्गेस्ट कार्बन चेन, और इसका जो नाम होगा 2,5-डाइमिथाइल हेप्टेन, ठीक है। अच्छा अब देखो एक और पॉसिबिलिटी देखते हैं, एल्केन की, ये भी देख रहे हैं, ठीक है। हमारे पास है CH3, CH3, CH, CH2, CH3, CH2, CH2, CH3। नाउ नंबर द लॉन्गेस्ट कार्बन चेन, सो वो कौन सी है? वो ये है 1 2 3 4 5 6, ठीक है। सो नंबरिंग करो अगर, तो यहाँ से 1 2 3 4 5 6, सो इट्स नेम विल बी 3-इथाइल। थ्री इथाइल, टू मिथाइल हेक्सेन, ठीक है। सो इस तरह होगी। अब जो है वो हमने एल्केन्स की सफिशिएंट प्रैक्टिस कर ली, तो एल्कीन्स पे आ जाती है, ठीक है। एल्कीन्स यहाँ पे लिखते हैं एल एल्कीन्स। सो एल्कीन्स के बारे में ये याद रखो कि अनसैचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है, ठीक है, और इसका जो जनरल फॉर्मूला है CnH2n, इट इज ओनली दोज एल्कीन्स, इट इज ओनली फॉर दोज एल्कीन्स which have one C double bond C, ठीक है। अगर उनमें से ज्यादा होंगे तो ये फॉर्मूला नहीं यूज होगा। फॉर एग्जाम्पल देखिए, CH3 है, CH double bond CH2, सो ये क्या है? Prop 1। नंबरिंग कहाँ से शुरू होगी? जहां से आपका डबल बॉन्ड करीब है, 1 2 3, ठीक है। दूसरा देखिएगा, CH3, CH डबल बॉन्ड CH, CH3, सो दिस इज ब्यूट 2-ईन। वाई नंबरिंग, अब जहां से भी स्टार्ट करो डबल बॉन्ड उधर ही आ रहा है, यहां से करो 1 2 3 4, 1 2 3 4, तो 2 पे जा रहा है, ठीक है। ये वाला देखिएगा, स्केलेटल एक बनाता हूँ, 1 2 3 4 5, ये यहाँ पे डबल बॉन्ड, तो इसको नेम करें लॉन्गेस्ट कार्बन चेन कौन सी है? 1 2 3 4 5, ठीक है। 1 2 3 4 5 6, तो 5-मिथाइल Hex 2E, ठीक है। अब ये देखिएगा, ये जो मैं अब आपको एक और पॉसिबिलिटी बता रहा हूँ, एग्जाम में नहीं आई मगर ये आ सकती है, ठीक है। एग्जाम आ चुकी है, ठीक है, एक दफा, और ये मेजोरिटी स्टूडेंट्स गलत करके आए थे। इसमें उसने 2 C डबल बॉन्ड C दे दिए। फॉर एग्जाम्पल देखो, ये ऐसे है, एक यहाँ पे
एक यहाँ भी। अब नंबरिंग कहाँ से शुरू करोगे? लॉन्गेस्ट कार्बन चेन तो 1 2 3 4 5, बट नंबरिंग ये 1 2 3 4 5 6। अब इसकी दो पॉसिबिलिटीज हैं, वो क्या? हेक्सा 1,3, क्योंकि एक 1 पे और एक 3 पे, और डाई क्योंकि दो एल्कीन है, 3, ठीक है, और 1,3 हेक्सा डाइईन। ठीक है, नेमिंग में ये होता है कि फॉर एग्जांपल आपके पास है ये वाला कंपाउंड है, ठीक है, आपके पास ये वाला कंपाउंड है, इसमें हम कैसे पता कि 1 2 3 4 हमने ब्यूट 2 है या ब्यूट 3 है? लोएस्ट नंबर चूज करना है, ठीक है, 3 और 4 के दरमियान है तो ब्यूट 3 इन, ब्यूट 3 इन हो नहीं सकता वैसे, लेकिन पेंटेन पेंट 2 इन, पेंट 3 इन, ठीक है, लोएस्ट नंबर इज चूजन। ठीक है, मूविंग ऑन टू एल्कोहल्स, नेमिंग ऑफ एल्कोहल्स। एल्कोहल में आप ये करते हो कि नेम नंबरिंग वहां से स्टार्ट करते हो जहां से ओ एच करीब हो, ठीक है, ओ एच करीब हो और एंड में जो नेम एंडिंग है वो ओल है। फॉर एग्जाम्पल यू हैव सी एच थ्री सी एच ओ एच सी एच टू, ठीक है, लॉन्गेस्ट कार्बन चेन इज दिस 1 2 3 4 एंड द नेम इज ब्यूटेन टू ओल, ठीक है, क्योंकि ये आपके पास जो है वो ओ एच है, ठीक है। नेक्स्ट थिंग सी टू एच फाइव सी ओ एच सी टू एच फाइव सी टू एच फाइव। क्लासिफिकेशन ऑफ एल्कोहल होती है प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी, टर्शरी एल्कोहल है। एल्कोहल्स में जब रिएक्शन करेंगे तो उसमें डिटेल में बताऊंगा कि क्या डिफरेंस है। इसकी नेमिंग करें, अच्छा ओ एच जो है ना वो ये यहाँ पे, इसके करीब कोई नहीं है, ठीक है, उतना ही डिस्टेंस है। सो मैं कहता हूँ कि लॉन्गेस्ट कार्बन चेन इज ये और ये, ठीक है, टू यहाँ पे सी टू एच फाइव है ना, सो इसको अगर मैं ओपन करूँ, देखो इसको मैं ओपन करूँ तो सी एच थ्री सी एच टू सी ओ एच सी एच टू सी एच थ्री, ऐसे ऊपर भी सी एच टू सी एच थ्री है, ठीक है। सो अब मैं यहाँ पे सीधा चला जाऊँ तब भी सेम है, और ऊपर चला जाऊँ तब भी सेम है, मैं ऊपर चला गया हूँ तो क्या होगा 1 2 3 4 5, ठीक है। इसको जरा नीचे लेके आ जाकर मैं आराम से कर सकूंगी। हाँ, मैंने कहा कि मैं जो हूँ ना वो ऊपर चला गया, ठीक है। सो इसका जो नाम हो जाएगा वो क्या होगा, इसका जो नेम होगा 3-ethyl-pentane-3-ol, ठीक है। तो ये जो है ना एल्कोहल की थी। अब हेलोजन और एल्केन्स की देखो, देखो ये एल्केन्स की देखो, यहाँ पे आपके पास कंपाउंड है सी एच थ्री सी एच टू सी एच सी एल सी एच थ्री, तो ये सिलेक्ट द लॉन्गेस्ट कार्बन चेन एंड स्टार्ट नंबरिंग फ्रॉम द कार्बन विच इज क्लोजेस्ट टू द हेलोजन। सो यहाँ पे 1 2 3 एंड 4, सो इट्स नेम विल बी 2-chloro-butane, ठीक है। तो ये इस तरह, अब जो है वो हम कार्बोनाइल कंपाउंड्स की देखते हैं नेमिंग। सो एल्डिहाइड की नेमिंग के लिए क्या होता है कि हम एंड में लगाते हैं
एल एंड यू नीड मिनिमम टू कार्बन्स फॉर एन एल्डिहाइड टू मेक आइसोमर्स फ्रॉम। ठीक है, अब यहाँ पे टाइप्स ऑफ फॉर्मूला भी मैं थोड़ा सा एक्सप्लेन कर देता हूँ, वो ये है कि यहाँ पे देखो मैं स्ट्रक्चरल लिखूंगा, यहाँ पे मैं डिस्प्लेड लिखूंगा एंड यहाँ पे स्केलेटल। स्ट्रक्चरल में देखो CH3CHO, सो डिस्प्लेड में ऑल बॉन्ड्स आर शोन क्लियरली। ठीक है, स्ट्रक्चर में आपने स्ट्रक्चर फॉर्मूला शो करना है, और स्केलेटल में ये डबल बॉन्ड ओ, ठीक है, क्योंकि स्केलेटल है, हाइड्रोजन शो नहीं करने, सिर्फ कार्बन शो करना है, ठीक है, और ऑक्सीजन। ठीक है, तो ये स्केलेटल है। फिर देखो दूसरी एग्जांपल CH3CH2CHO, तो एच सी सी एच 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 डबल बॉन्ड ओ एच। ठीक है, सो दिस इज एथनेल, दिस इज सॉरी प्रोपेनेल, क्या ये प्रोपेनेल। यहाँ पे देखो मैं आपको एक चीज और भी बताऊं, वो ये है कि मैं यहाँ पे लू एच सी एच ओ, सो ये डिस्प्लेड क्या होगा इसका सी डबल बॉन्ड ओ एच, और इसका स्केलेटल फॉर्मूला क्या होगा कोई बता सकते हैं, गैस करें, नाम क्या है मेथनल। स्केलेटल फॉर्मूला इसका होगा डबल बॉन्ड ओ, बस दैट इज इट, दिस इज द स्केलेटल फॉर्मूला ऑफ मेथनल, बिकॉज देयर इज नो कार्बन एंड द ओनली कार्बन यू हैव टू शो इज दिस, जो ये डबल बॉन्ड वाला होगा। लेकिन आपने डॉट नहीं बनाना, आपने सिर्फ हल्का सा ये बनाओ और डबल बॉन्ड को शो करो, सो दिस इज द स्केलेटल फार्मूला ऑफ मेथनल। ठीक है, अब इसके आइसोमर्स देखें ये थोड़े से, जिसकी वजह से नेमिंग हम कर सकते हैं, थोड़ी सी नेमिंग प्रैक्टिस करें, पर अल्लाह आपका भला करते। सी एच थ्री CH3 C double bond O H, start identify the longest carbon chain, so this is the longest carbon chain, and start numbering from the carbon that is closest to the functional group, so ये वाला ही 1 2 3 कीटोन में और एल्डिहाइड में सबसे जो एल्डिहाइड में नंबर वन कार्बन हमेशा सी डबल बॉन्ड ओ एच ही रहता है, और कार्बोक्सिलिक एसिड में भी यही रहता है, तो इट्स नेम विल बी 2-methyl, बिकॉज देयर इज अ मिथाइल ग्रुप अटैच्ड, मिथाइल प्रोपेनल। सेकंड एग्जांपल CH3 CH2 CH3 CH2 C double bond O H, so identify the longest carbon chain, yellow, this is not the longest carbon chain, the longest carbon chain jo hai na wo hogi ye wali 1 2 3 4 5, this is the longest carbon chain, and start numbering 1 2 3 4 5, and what will be the name, 3-methyl pentanyl। ठीक है, अब जो है वो हम देखते हैं कीटोन को। ठीक है, कीटोन में ये होता है, कीटोन बनाने के लिए आपने जैसे इसका फंक्शन फॉर्मूला देखा था आर सी डबल बॉन्ड ओ आर डैश। ठीक है, यू नीड अ मिनिमम ऑफ 3 carbon atoms टू मेक ए कीटोन। ठीक है,
ये जो आर है ना, ये एल्काइल ग्रुप्स है, ठीक है, एल्काइल ग्रुप्स है। और ये एल्काइल ग्रुप्स क्या हो सकते हैं, ये जो आर है CH3 हो सकता है जिसको हम मिथाइल कहते हैं, C2H5 हो सकता है जिसको हम इथाइल कहते हैं, C3H7 हो सकता है जिसको हम प्रोपाइल कहते हैं। C3 से ज्यादा वो पूछेगा नहीं, C3 भी बहुत कभी कभी आता है, हमेशा आता भी, ठीक है। तो ये देखो CH3 C डबल बॉन्ड O CH3, इसका नाम क्या होगा, प्रोपेन ओन, ठीक है। कीटोन में ये क्या आता है जी, ओन आता है, सो एंड में हमने नाम के अंदर ओन डालना है, ठीक है। हाँ, कीटोन जो होगा वो होगा ही 3 कार्बन का, 2 कार्बन 1 कार्बन का कीटोन नहीं हो सकता, वो कीटोन ही होगा, वो फिर एल्डिहाइड उसको कह सकते। CH3 दूसरी एग्जाम्पल देखो, CH2 C डबल बॉन्ड O CH3, इसका नाम क्या है, ब्यूटेन ओन। ये तो इजी सी नेमिंग थी। अब देखो अगर हम इसको थोड़ा सा बड़ा कर दें, CH3 CH2 CH2 फिर C डबल बॉन्ड O फिर CH3, इसका नाम क्या होगा। अब इसमें नेमिंग के लिए आप यहाँ पे लॉन्गेस्ट कार्बन चेन तो ये है, ठीक है, इसमें तो कोई शक नहीं है। और देखो कि 1 2 3 4 5, 2 पे आ रहा है, पेंटेन 2 ऑन, ठीक है। फिर देखो अब इसमें ये होगा कि ये जो आपके पास सी डबल बॉन्ड ओ था, ठीक है, ये जो हमने सी डबल बॉन्ड ओ सी चीज बनाई है, ये यहाँ पर भी मूव कर सकते हैं, यहाँ पर भी मूव कर सकते हैं, इसका जो है ना वो आइसोमर बन सकता है। कौन सा आइसोमर बन सकता है, पोजिशनल आइसोमर बन सकता है। अभी हम आइसोमर जाके पढ़ेंगे तो उसमें मैं आपको बताऊंगा कि पोजिशनल आइसोमर कैसे बनते हैं, ठीक है। लेकिन एग्जाम्पल में अभी इधर ही देख लें कि अगर हम इसकी पोजिशन चेंज कर दें, CH3 CH2 सी डबल बॉन्ड ओ और फिर CH2 CH3 कर दें, तो ये क्या बन जाएगा, पेंटेन 3 ऑन, ठीक है। अब जो है नेमिंग करते हैं कार्बोक्सिलिक एसिड की, ठीक है, बड़ा शाबाश, थकना नहीं है और ना सोना है, ठीक है। कार्बोक्सिलिक एसिड्स, इसके एंड में हमें लगाना है ओएक एसिड, ठीक है, ओएक लगाना है। फॉर एग्जाम्पल C डबल बॉन्ड O O H, सो दिस इज मेथनोइक एसिड। CH3 CH3 C डबल बॉन्ड O O H, सेलेक्ट द लॉन्गेस्ट कार्बन चेन, सो दिस इज द लॉन्गेस्ट कार्बन चेन, 1 2 3, तो नेम क्या होगा, 2-मिथाइल प्रोपेनोइक एसिड। अब हम करते हैं एस्टर्स की। एस्टर्स की बहुत आसान है, एस्टर्स की नेमिंग जो है ना वो आपके साइक्लिक एस्टर्स की नेमिंग आपके सिलेबस में नहीं है, ठीक है, बनाने को वो उसकी हाइड्रोलिसिस वगैरह आ सकती है लेकिन नेमिंग नहीं है। एग्जांपल देखिएगा, सबसे पहले बेसिक से शुरू करते हैं, HC डबल बॉन्ड O O CH2 CH3, ठीक है। जब आपने एस्टर्स को नेम करना है, सो आपने ये जो बॉन्ड मैं बना रहा हूँ ग्रीन में, ठीक है, इसको आपने तोड़ना है, ठीक है। जब आप इसको तोड़ेंगे तो ये जो ये वाला पार्ट है ये आपका एल्काइल हो जाएगा, और आपका जो ये वाला पार्ट है ये एल कैनोएट हो जाएगा। सो नेमिंग आपने करनी है किस बेस पे, एल्काइल एल्केनोएट, ठीक है। तो इसका नेम क्या होगा, इथाइल मिथेनोएट, ठीक है। दूसरी एग्जांपल देखिएगा, CH3 CH2 C डबल बॉन्ड O O CH3, इसका नाम क्या होगा, जल्दी बताएं, मिथाइल, ठीक है, मिथाइल 1 2 3 है तो प्रोपेनोएट,
अब जो है वो आपको कहे कि अगर इसका स्केलेटल फॉर्मूला बनाओ, तो वो कैसे बनाओगे? तो देखो, ये है आपके पास, ये है डबल बॉन्ड, ओ शो करना है ऐसे, यहाँ पर भी ओ शो करना है, और ये ठीक है। तो इसका इस करने का मामला इस तरह बने। अब देखो, अब एक दफा इसने एग्जाम में ये किया है एग्जामिनर ने, कि उसने जो है ना वो साइक्लिक की तो नहीं दी, लेकिन उसने एक ऐसे कंपाउंड की दे दी है जिसके जहाँ से आप सी डबल बॉन्ड ओ वाला बॉन्ड तोड़े हो, उसके साथ दो एल्काइल ग्रुप अटैच में, किस तरह ये देखना। आप आपके पास कंपाउंड था CH3, CH2, CH2, सी डबल बॉन्ड ओ CH3, CH3। ये जो आपका कंपाउंड है ना, ये इस कार्बन के साथ तो बॉन्ड आपने ये वाला तोड़ना था, इसके साथ आपने उसने दो, एक CH3 एक CH3 यहाँ पे अटैच किया, तो इसके नेमिंग कैसे होंगे? सो व्हेन ये देखो, यहाँ पर भी CH3, यहाँ पर भी CH3, सेम ग्रुप्स अटैच हैं, तो उसके लिए हम वर्ड यूज करेंगे आइजो, ठीक है। सो इसका जो नेम होगा वो क्या होगा? आइजो प्रोपाइल ब्यूटानोएट, ठीक है। सो इस तरह इस एग्जाम्पल में एक दफा इस तरह की भी एक मिसाल दी है। अब हम अमाइन्स की को देखते हैं। अमाइन में ये था CH3NH2, सो दिस इज मिथाइल अमाइन, ठीक है, बिल्कुल बेसिक। CH3CH2NH2, दिस इज इथाइल अमाइन। CH3CH2CH2NH2 प्रोपाइल अमाइन, ठीक है। सो ये इसकी नेमिंग तो इसी तरह ही है। अब हम नाइट्राइल्स को देखते हैं। नाइट्राइल्स सी ट्रिपल बॉन्ड एन, इसको नेमिंग के लिए एटलीस्ट टू कार्बन मस्ट होने चाहिए। जो सबसे पहला है HCN, ठीक है, ये HCN है, एंड दिस इज एन इनऑर्गेनिक इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल है जिसका नाम है हाइड्रोजन साइनाइड, ठीक है। तो ये नाइट्राइल की नेमिंग में नहीं आता। बट द सेकेंड वन CH3C ट्रिपल बॉन्ड N, इसका जो नेम है वो क्या है? सबसे पहले हम ये देखेंगे, ये क्या है, सॉरी, हम देखेंगे इन दो कार्बन को, तो इनका नेम है इथेन, इस कार्बन और इस फंक्शन ग्रुप को, सो इथेन नाइट्राइल, ठीक है। यानी कि नाइट्राइल्स में जो फंक्शन ग्रुप वाला कार्बन है उसको दो दफा काउंट किया जाता है। फॉर एग्जांपल CH3 CH2 CH2 सी ट्रिपल बॉन्ड एन, सो इसकी नेमिंग क्या होगी? ब्यूटेन नाइट्राइल, ठीक है। अब हम नेमिंग है अमाइड्स की। अमाइड्स की तो पहले CH3 सी डबल बॉन्ड ओ NH2, सो दिस इज इथेनामाइड, अगर इस किस्म की आती है ना नेम, तो ये तो बहुत आसान है।
मुश्किल वाली कौन सी है? मुश्किल वो है, ये वाली है देखो, जिसमें आपके इस एन के साथ ना एल्काइल ग्रुप लगा दे, फॉर एग्जांपल CH3, CO, एन CH3, एच। फंक्शनल ग्रुप जो है ना वो तो ये है, ठीक है, लेकिन इसके साथ उसने CH3 लगा दिया, तो इसका क्या करोगे? और ये CH3 है, ठीक है, ये CH3 है, तो इसकी नेमिंग में इस तरह करते हैं कि जो एन के साथ ग्रुप है, एन मिथाइल इथेनामाइड, ठीक है, दो कार्बन, इथेन अमाइड, ये जो है ये एस के नहीं आता इसी पेपर में, बट बुरे वक्त का पता नहीं होता, इसलिए याद कर लें। इसी तरह दूसरा सी डबल बॉन्ड ओ, अगर दोनों के साथ CH3 लगाते, दोनों के साथ CH3 लगा दे, सो एन एन डाई मिथाइल इथेनामाइड। ठीक हो गया, तो ये जो थी ये नेमिंग थी फंक्शनल ग्रुप्स, उन कंपाउंड्स की जिसमें एक फंक्शनल ग्रुप प्रेजेंट होता है, और अब हम देखेंगे वो कंपाउंड्स जिनमें मोर देन वन फंक्शनल ग्रुप इज प्रेजेंट, ठीक है। चलिए, तो अब जो है वो हम देखने वाले हैं, फॉर एग्जाम्पल कोई ऐसा कंपाउंड आ जाता है हमारे पास, उसके अंदर फंक्शनल ग्रुप हमने अभी देखा कि एक फंक्शनल ग्रुप है। अब अगर फॉर एग्जाम्पल मोर देन वन फंक्शनल ग्रुप आ जाए तब क्या होगा? तो देखिएगा, मोर देन वन फंक्शनल ग्रुप, ठीक है, तो इसमें हम कुछ एग्जाम्पल देखें, कुछ रूल्स हैं इसमें, वो भी मैं आपको बताऊंगा किस तरह उसको देखेंगे और किस तरह हम लोग करेंगे, ठीक है। तो सबसे पहले जो है जो कंपाउंड हम देखते हैं वो कौन सा है, वो है CL CH2 CH2 CH ट्रिपल बॉन्ड CH2, ठीक है। इसमें एल्कीन ग्रुप है और इसके अंदर जो है वो आपके पास हेलोजन एल्कीन प्रेजेंट है, ठीक है। अब इसमें नेमिंग नंबर जो है वो आप एल्कीन से कहेंगे क्योंकि जो एल्कीन है वो मोर रिएक्टिव है हेलोजन एल्कीन, ठीक है, और नेमिंग जो है वो मोर रिएक्टिव वाले को पहले प्रेफरेंस देंगे नेमिंग के लिए, ठीक है। तो एल्कीन मोर रिएक्टिव है हेलोजन एल्कीन, तो जो नंबरिंग होगी वो एल्कीन के फंक्शनल ग्रुप के साथ होगी, 3-chloro प्रोटीन विल बी द नेम ऑफ दिस कंपाउंड, प्रॉप वन सी, ठीक है, क्योंकि वन पे डबल बॉन्ड प्रेजेंट है, ठीक है। अब जो है अगला कंपाउंड देखते हैं, तो इस कंपाउंड में क्या होगा, जो कंपाउंड है हमारे पास वो है CH2CH डबल बॉन्ड CH2। अब हमारे पास एल्कोहल और एल्कीन है, ठीक है, तो इसमें भी मोर रिएक्टिव एल्कीन, ठीक है, एल्कोहल पे, तो इसकी नंबरिंग एल्कीन से स्टार्ट करेंगे, एल्कीन इज मोर रिएक्टिव देन अल्कोहल, सो नंबरिंग एल्कीन से स्टार्ट होगी, और जिसका नाम होगा वो होगा 3-hydroxyprop1e, ठीक है, 3-hydroxyprop1e, ठीक है जी। अब अगला कंपाउंड देखते हैं, अब एल्कीन को यहाँ से निकालते हैं और कोई और फंक्शनल ग्रुप डालते हैं, ठीक है, फॉर एग्जाम्पल हम डालते हैं एल्कोहल और हैलोजन, ठीक है, तो कंपाउंड हम देखते हैं HO CH2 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 Cl, ठीक है। अब एल्कोहल और हैलोजन से मोर रिएक्टिव जो है वो एल्कोहल, ठीक है, एलोजन के नहीं होगा, तो नंबरिंग जो है वो
कहाँ से स्टार्ट होगी? जी नंबर जो स्टार्ट होगी कवल वाले ग्रुप से, ठीक है। तो इसका जो नाम होगा वो 3-क्लोरो-प्रोपेन-1-ऑल, ठीक है। तो गलत लिख दिया मैंने, नंबर जो है वो यहाँ से स्टार्ट होगी 1, 2, 3 एंड द नेम विल बी 3-क्लोरो-प्रोपेन-1-ऑल, ठीक है। इसके अलावा अगला कंपाउंड देखना, तो उसमें हम लेते हैं नाइट्राइल और OH, ठीक है। मैं रिएक्टिव कौन सा होगा? नाइट्राइल होगा, ठीक है। बट मैं आपको दिखाता हूँ, वो ये देखिए HO CH2 CH2 और ट्रिपल बॉन्ड N, ठीक है। नाइट्राइल विल बी मोर रिएक्टिव, जो ट्रिपल बॉन्ड है देन OH, तो रिमेनिंग विल स्टार्ट फ्रॉम द कार्बन ऑफ नाइट्राइल, ठीक है। एंड 1, 2, 3 एंड द नंबर नेम विल बी 3-हाइड्रोक्सी प्रोपेन नाइट्राइल, 3-हाइड्रोक्सी प्रोपेन नाइट्राइल, ठीक हो गया। अब जो है वो एक और कंपाउंड देखते हैं, वो है उसमें हम कार्बोक्सिलिक एसिड और एल्कोहल ग्रुप देखते हैं। तो HO CH2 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 3-डबल बॉन्ड OH, ठीक है। मोर रिएक्टिव कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है, एल्कोहल से। तो कार्बोक्सिलिक एसिड वाले 3-डबल बॉन्ड OH से नंबरिंग स्टार्ट होगी 1, 2, 3, 4 एंड इट विल बी 4-हाइड्रोक्सी ब्यूटानोइक एसिड, ठीक है, 4-हाइड्रोक्सी ब्यूटानोइक एसिड, ठीक हो गया बेटा। इसका जो है ना वो कुछ तरीके हैं इनको नेम करने के। एक तो ये है कि आप इसी तरह याद कर लें जैसे मैंने आपको कहा कि एल्कीन मोर रिएक्टिव है एल्कोहल से, एल्कोहल हेलोजन से रिएक्टिव है, नाइट्राइल एल्कोहल से रिएक्टिव है, कार्बोक्सिलिक एसिड जो है वो रिएक्टिव है। दूसरा चीज का वो ही था जो मैंने आपको A2 वाले स्टूडेंट्स को मैंने नोट्स में लिखवाया था, ठीक है। मैंने एक टेबल बना के दिया है कहाँ से प्रेफरेंस जो है ना वो उसको देंगे, प्रेफरेंस कहाँ से देंगे, ठीक है। वो मैं आपको दोबारा बनवा देता हूँ, ठीक है, तो आपको वो आइडिया हो जाएगा कि किस तरह आपने इसको बनाया। तो स्टार्ट करते हैं इसको बनाना। कार्बोक्सिलिक एसिड है सबसे पहले, उसके बाद एस्टर है, फिर अमाइड है, फिर उसके बाद नाइट्राइल है। ये टेबल है, इस तरह आपने इसकी नेमिंग प्रेफरेंस नीचे काम होती जाएगी। फिर एल्डिहाइड है, फिर कीटोन है, उसके बाद अल्कोहल है, फिर फिनोल है, उसके बाद एमाइन है, उसके बाद एल्कीन है, उसके बाद एल्कीन के बाद क्या होता है, एल्कीन के बाद बेंजीन आता है, उसके बाद एल्कीन आता है, उसके बाद हेलोजिन आता है, ठीक है, हेलोजिन ग्रुप्स, फिर नाइट्रो, ठीक है, जो नाइट्रोजन ग्रुप्स होती है। अब ये तो नीचे जैसे जैसे जाते रहेंगे तो प्रेफरेंस कम होती जाएगी, लेकिन इनके सफिक्सेस क्या होंगे तो सफिक्सेस भी आपको देखना लाजमी है, ठीक है। तो सफिक्सेस इसमें कि जो नाइट्राइल है इसको हम साइनाइड कहते हैं, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल 3-साइनो-प्रोपेनोइक एसिड कंपाउंड है, ठीक है, उसमें नाइट्राइल ग्रुप है तो उसको हम साइनो कहते हैं। एल्डिहाइड कीटोन को ऑक्सो कहा जाता है, ठीक है, एल्कोहल को फिनोल को ओल कहा जाता है, ठीक है, एल्कोहल और फिनोल को हाइड्रोक्सी कहा जाता है, ठीक है, ओल नहीं कहा जाता, हाइड्रोक्सी कहा जाता है, नहीं मैंने ओल। बेंजीन को फिनाइल कहा जाता है, फिनाइल अमाइन, ठीक है, और हेलोजिन हेलो को हेलो कहा जाता है, और नाइट्रो को नाइट्रो ही कहा जाता है। तो ये इस तरह की इसकी जो है ना वो सफिक्सेस हैं, जो ये भी आपको याद होनी चाहिए। वन वे टू रिमेम्बर द क्या कहते हैं कौन सी प्रायोरिटी पहले किसको देंगे नेमिंग में, या वो है जो मैंने आपको बताई है। दोनों तरीके जो है ना वो बिल्कुल ही ठीक है। अच्छा जी, अब जो है वो हम आते हैं अगले टॉपिक की तरफ, और वो है आइसोमरिज्म, ठीक है। बहुत इजी है,
इतना मुश्किल नहीं है, थोड़ी सी इसमें बातें होती हैं याद करने वाली, लेकिन आप कर लेंगे। सो आइसोमेरिज्म यहाँ पे लिखते हैं हम। आइसोमेरिज्म बेसिकली क्या होता है भाई, इसकी आप बचपन से ओ लेवल से यानी कि देखते आ रहे हैं इसको, वही फार्मूला है भाई आइसोमेरिज्म के स्ट्रक्चर विद सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला बट डिफरेंट स्ट्रक्चर्स। अब यहाँ पे होता यह है कि हम कहते हैं कि देर आर टू टाइप्स ऑफ आइसोमेरिज्म, ठीक है। एक होती है स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म और दूसरी होती है स्टीरियो आइसोमेरिज्म, ठीक है। एरो ठीक कर लूँ, सबसे पहले स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म, ठीक है। अब इनको जो है ना वो मैं स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म और जो दूसरी है वो है स्टीरियो आइसोमेरिज्म, दोनों को जो है वो मैं बारी बारी एक्सप्लेन करूँगा, तो उसको आपने परेशान नहीं होना। सो स्ट्रक्चरल आइसोमर की डेफिनेशन क्या होती है, कंपाउंड्स हैविंग सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला, मैं शॉर्ट में MF लिख रहा हूँ, ठीक है। कंपाउंड्स हैविंग सेम मॉलिक्यूलर फार्मूला बट डिफरेंट स्ट्रक्चरल फार्मूला, स्ट्रक्चरल फार्मूला फॉर शॉर्ट SF लिख दिया, ठीक है। और दूसरी जो स्टीरियो आइसोमरिज्म है उनकी डेफिनेशन क्या होती है, स्टीरियो आइसोमर्स होते हैं कंपाउंड्स हैविंग सेम स्ट्रक्चरल एंड मॉलिक्यूलर फार्मूलाज, अरे गलत हो गया एक सेकेंड, कंपाउंड्स हैविंग सेम स्ट्रक्चरल फार्मूला एंड मॉलिक्यूलर फार्मूला, स्ट्रक्चरल फार्मूला भी सेम होता है मॉलिक्यूलर फार्मूला भी सेम होता है बट डिफरेंट अरेंजमेंट ऑफ एटम्स इन स्पेस, या हम कह सकते हैं कि जो स्पेटियल अरेंजमेंट है वो डिफरेंट होती है। सेम स्ट्रक्चरल फार्मूला एंड मॉलिक्यूलर फार्मूला शॉर्ट फॉर MF लिख दिया, ठीक है, बट डिफरेंट अरेंजमेंट ऑफ एटम्स इन स्पेस, डिफरेंट अरेंजमेंट ऑफ एटम्स इन स्पेस, ठीक है। तो ये स्टीरियो आइसोमेरिज्म, अब इन दोनों की टाइप्स भी हैं फर्दर, ठीक है। सो हम जो हैं वो स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म की टाइप देखते हैं कि इनकी कौन सी थ्री टाइप्स होती हैं स्ट्रक्चरल आइसोमेरिज्म की, ठीक है। कौन कौन सी होती हैं भाई, चेन होती हैं, पोजिशनल होती हैं और फंक्शनल ग्रुप होती हैं। सबसे पहले देखें चेन आइसोमेरिज्म, दूसरी होती है पोजिशनल और तीसरी होती है फंक्शनल ग्रुप। तीनों को मैं बारी बारी जो है वो एक्सप्लेन करूँगा, सो घबराना नहीं है आपने। स्टीरियो आइसोमेरिज्म की दो होती हैं टाइप्स, पहली होती है जियोमेट्रिक और दूसरी होती है ऑप्टिकल। जियोमेट्रिक को हम कहते हैं सिस्ट्रॉन्स नॉर्मल वर्ड में, बट उसका जो एक्चुअल नेम है वो दोनों एक्सेप्टेबल है, बट जियोमेट्रिक और सिस्ट्रॉन्स और दूसरी ऑप्टिकल। अब जो है वो बारी बारी मैं सबको एक्सप्लेन करूँगा। सबसे पहले जो है वो मैं एक्सप्लेन करता हूँ चेन आइसोमेरिज्म को। सो चेन आइसोमर्स में क्या होता है, ब्रांचिंग इज इंट्रोड्यूस्ड, ठीक है। ब्रांचिंग जो है ना वो इंट्रोड्यूस हो जाती है। फॉर एग्जांपल देखें, अगर आपके पास मैं कहूँ कि एक चेन है, स्ट्रेट चेन है कंपाउंड की, 5 कार्बन कंपाउंड की, ठीक है। उसमें अगर मैं चेन आइसोमर बनाना चाहता हूँ तो मैं ये करता हूँ कि मैं 3 कार्बन की चेन बना देता हूँ और 2 कार्बन बाकी जो है वो मैं ब्रांचेज में उनको कर देता हूँ, भेज देता हूँ, ठीक है। सो उसको हम कहेंगे कि वो जो है वो चेन आइसोमर हो गया, ठीक है। सो उसमें क्या हुआ है, ब्रांचिंग आ गई है, ठीक है। एग्ज़ाम्पल देखते हैं जी, सबसे पहले आपके पास एग्ज़ाम्पल है CH3, CH2, CH2, CH2 एंड CH3। ये कौन सा कंपाउंड है जी, ये पेंटेन है, ठीक है। ये स्ट्रेट चेन है आपकी जो मैंने ब्लू में हाईलाइट कर दी, और इसका जो नाम है वो होगा पेंटेन, ठीक है। अब इसका अगर चेन आइसोमर बनाने को मैं आपको कहूँ तो बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं। आप देखिएगा कि यहाँ पे मैंने लिया CH3, साथ में मैंने लिया CH2, फिर दोबारा CH CH3, और नीचे मैंने CH3 चेन बना दी, ब्रांच बना दी, ठीक है। एंड देन मैंने CH3 लगा दिया, ठीक है। सो इसकी अगर नेम
क्या होगा जी, नेमिंग करें अगर इसकी हम, ये आपके पास स्ट्रेट चेन हो गई, इसकी अगर नेमिंग करें और ये आपके पास ब्रांच आ गई येलो में, ठीक है। सो ये 2-methyl butane है, बिकॉज वी हैव अ चेन एट 2-methyl एट कार्बन नंबर 2 एंड द रेस्ट इज़ ब्यूटेन। एक और एग्जांपल देखो, अगर मैं इसी की ही एक और चेन भी बना सकता हूँ, ठीक है, वो कौन सी है? अच्छा बेटा एक बात याद रखिएगा कि जो टर्मिनल एंड पे आपके पास जो भी कंपाउंड होगा वो चेन का हिस्सा होगा, वो ब्रांच नहीं होगी, ठीक है। तो ये याद रखिएगा। और दूसरी बात ये याद रखिएगा कि इथाइल कभी भी चेन प्रेफर नहीं की जाएगी ब्रांच, ठीक है। दूसरा एग्जांपल ये देखिए, CH3 और दोबारा CH3 बना दिया, ठीक है। सो ये क्या है जी, ये आपने स्ट्रेट चेन ले लिया, आप जहाँ से भी स्ट्रेट चेन ले लें 3 कार्बन ही बनेंगे, ठीक है। यहाँ ऐसे भी ले सकते हैं और ऐसे भी ले सकते हैं, ठीक है। सो इसका जो फार्मूला नाम होगा, मैंने स्ट्रेट वाली ले ली, ठीक है, 2,2-dimethylpropane, 2,2-dimethylpropane, ठीक है, इसका नाम हो गया। अब अगर फॉर एग्जांपल मैं आपको कहता हूँ कि भाई इसका स्केलेटल फार्मूला बनाओ, तो वो आप बना सकते हैं? तो जी बिल्कुल बना सकते हैं, इसमें कोई रॉकेट साइंस नहीं है। इसका जो स्केलेटल फार्मूला होगा वो प्लस शेप्ड होगा, ठीक है। कैसे होगा? प्लस शेप, मैं आपको बना के भी दिखाता हूँ अभी। अब एक और एग्जांपल आपके पास ये है कि देखो, अगर आप जो है ना वो CH3 को, उस वाले CH3 को उठा के इसके CH3 के नीचे लगा देंगे तो वो रिपीट हो जाएगा आपका आइसोमर, ठीक है। तो उसको आपने ज़्यादा जो है ना वो उस तरह नहीं करना, वो रिपीट हो जाएगा और वो आइसोमर नहीं होगा, वो गलत हो जाएगा, ठीक है। जब आपको एग्जाम में आइसोमर बनाने को कह रहा होगा ना, तो वो गलत हो जाएगा। तो उसको आपने जो है ना वो देखना है इस तरह, ठीक है। तो इसका जो स्केलेटल फार्मूला होगा वो ऐसे प्लस शेप है, ठीक है। अब आप सोच रहे होंगे कि यार बेटा हम जो है ना वो इसको कोई प्लस शेप क्यों बनाते हैं, हम इसको इस तरह करके क्यों नहीं बनाते थे? ये देखें, ये बेंड कर दो, फिर ये बेंड करके ये कर दो। अभी इसमें जो होता है ना, मान लेगा वो ठीक, लेकिन गलती होगी कि जो बॉन्ड एंगल्स है ना, ये बहुत छोटे हो जाएंगे और बहुत करीब हो जाएंगे, जिसकी वजह से वो टेक्निकली वो स्केलेटल फार्मूला गलत हो जाएगा। तो आप प्लस पे ही रहें, ज़्यादा वो ना करें कि मैं ऐसे बना लूँ या ऐसे बना लूँ, ठीक है। तो ये प्लस है, इसका प्लस साइन है, ठीक है, और ये वो करेक्ट मान लेगा, ठीक है। अब जो है वो हम आगे आते हैं और दूसरे किस्म के आइसोमर जो स्ट्रक्चरल के हैं, पोजिशन आइसोमर। अब पोजिशन आइसोमर में क्या होता है? तो पोजिशनल आइसोमर में ये होता है कि जो पोजिशन है फंक्शनल ग्रुप की, पोजिशन ऑफ फंक्शनल ग्रुप चेंजेस, ठीक है, फंक्शनल ग्रुप की पोजिशन ही भाई हम चेंज कर देते हैं, ठीक है। तो फिर क्या होगा कि वो डिफरेंट कंपाउंड के आइसोमर्स बनना शुरू हो जाते हैं। फॉर एग्जांपल एल्कीन की एग्जांपल लेते हैं, तो CH3 CH2 CH2 लिया, तो ये ब्यूट 1-ene हो गया, ठीक है। सो ब्यूट 1-ene हो गया। दूसरी, अगर मैं इसका फंक्शनल ग्रुप जो एल्कीन है इसको चेंज कर देता हूँ, कहीं इधर उधर कर देता हूँ, मैं इसको 7 वाले कार्बन पे ले जाता हूँ, तो डिफरेंट आइसोमर बन जाएगा, ठीक है। सो वो क्या बनेगा वो आप देखते हैं, CH3 CH डबल बॉन्ड CH और सिंगल बॉन्ड CH3, और ये आपके पास ब्यूट 2-ene बन गया, ठीक है। अब मैं इसको फर्दर उधर नहीं लेके जा सकता 3rd कार्बन पे, क्योंकि वो जो है ना वो दोबारा ब्यूट 1-ene बन जाएगा, ठीक है। तो इसके 2 ही पोजिशनल आइसोमर्स बनेंगे, ठीक है। नेक्स्ट एग्जांपल देखते हैं जी, कीटोन की तरह देखते हैं, ठीक है। तो CH3 है सी डबल बॉन्ड ओ है फिर आपके पास, और फिर CH2 और CH3 है, ठीक है। इसका जो नाम है वो क्या होगा, नंबरिंग अगर मैं आपसे करूँ कि देखो ये आपके पास एक स्ट्रेट चेन है, ठीक है, बिल्कुल बहुत अच्छी सी नंबरिंग, जहाँ से भी करें इक्वली होगी, क्योंकि सी डबल बॉन्ड वो बीच में है, ठीक है। सो 1, 2, 3, 4, 5, ठीक है। तो pentane 3-ene, क्योंकि कार्बन डबल बॉन्ड वो 3 पोजीशन पे है, तो pentane 3-ene। अब पोजिशन आइसोमर में ये होगा कि मैं इस सी डबल बॉन्ड ओ की पोजिशन चेंज कर दूँ, ठीक है। तो जब मैं इसकी चेंज करूँगा तो मैं इसको पोजिशन नंबर किस पे ला सकता हूँ, 2 पे ला सकता हूँ, ठीक है। 1 पे नहीं ला सकता, और 2 पे और 3 पे ही ला सकता हूँ, ठीक है। तो अब इसको 2 पे लेके आते हैं, और 2 पे देखिएगा ज़रा, CH3 CH
टू सी एच टू सी डबल बॉन्ड ओ सी एच थ्री, और इसका जो नाम होगा वो पेंटेन टू ऑन हो जाएगा। ठीक है, पेंटेन टू ऑन। पेंटेन टू ऑन। अब एक और एग्जांपल भी देख लेते हैं अल्कोहल की। ठीक है, सी एच थ्री सी एच टू सी एच टू ओ एच, ये क्या हो गया, ये प्रोपेन वन वाला है, कि ओ एच जो है वो कार्बन नंबर वन के ऊपर है। अगर मैं कार्बन नंबर टू के ऊपर ओ एच लगा दूँ, सी एच थ्री सी एच ओ एच फिर सी एच थ्री, तो ये जो है ये प्रोपेन टू ऑल हो गया। ठीक है, अच्छा जी, अब यह था पोजिशनल आइसोमर। थर्ड टाइप ऑफ आइसोमर जो है वो है आपके पास फंक्शनल ग्रुप आइसोमर। ठीक है, फंक्शनल ग्रुप आइसोमर, और इसमें क्या होता है, इसमें सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला होता है बट फंक्शनल ग्रुप डिफरेंट हो जाता है। सेम मॉलिक्यूलर फॉर्मूला, डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप। ठीक हो गया, डिफरेंट फंक्शनल ग्रुप। एग्जांपल लेते हैं आप इसकी, और एग्जांपल जो है वो एक बड़ी तगड़ी सी लेते हैं। मैं एक एग्जांपल देता हूँ, आपके पास कंपाउंड है C3H6O। ठीक है, अब इसमें आपने दो आइसोमर्स बनाने हैं। ठीक है, और इसमें दो आइसोमर्स में आपके पास दो मुख्तलिफ चीज़ें बनेंगी। ठीक है, C डबल बॉन्ड O लाजमी आएगा, देखिएगा CH3CH2 C डबल बॉन्ड O और H लगा दो। ठीक है, तीन छः हाइड्रोजन पूरे हो गए हैं, तो ये प्रोपेनल बन गया, एल्डिहाइड है। ठीक है, मैं अगर C डबल बॉन्ड O की पोजीशन चेंज करता हूँ ना, तो ये जो है ना वो डिफरेंट बन जाता है, कीटोन बन जाता है, प्रोपेनन। ठीक है, प्रोपेनॉन। ठीक है, प्रोपेनॉन या प्रोपेनन, जब जो भी आप कहती हैं। ठीक है, तो ये दो डिफरेंट चीज़ें बन गई हैं। एक और एग्जांपल लें कि मैं आपको देता हूँ C3H6O2। ठीक है, अब मैंने दो ऑक्सीजन की कर ली है, तो C3H6O2 इसमें क्या बनेगा, दो डिफरेंट चीज़ें बनेंगी, वो कौन सी हैं वो देखिएगा। सबसे पहले जो आपके पास बनेगा, तो आप बनाए, चलिए मैं ही बना देता हूँ, आपके पास बनेगा CH3CH2 सी डबल बॉन्ड ओ ओ एच। ठीक है, और ये क्या चीज़ है, ये प्रोपेनोइक एसिड है। ठीक है, सी डबल बॉन्ड ओ ओ एच आ गया, प्रोपेनोइक एसिड है। ठीक है, दूसरी चीज़ जो आपके पास बनेगी वो होगी, एक एस्टर बनेगा। ठीक है, इसका तो नाम लिख दूँ, प्रोपेनोइक एसिड। हाँ जी, ये है CH3 सी डबल बॉन्ड ओ ओ फिर CH3। ठीक है, तो ये क्या बना जी, मिथाइल इथेनोएट। ठीक हो गया, तो ये मिथाइल इथेनोएट बन गया। तो ये जो था, ये आपके पास स्ट्रक्चरल आइसोमर्स की थ्री टाइप्स थी। अब हम स्टीरियो आइसोमर्स की थ्री टाइप्स देखते हैं, स्टीरियो आइसोमरिज्म की। और स्टीरियो आइसोमर्स की दो टाइप्स हैं, जियोमेट्रिक या सिस्ट्रांस, और वी हैव ऑप्टिकल। ठीक है, सो सबसे पहले हम जो हैं वो स्टीरियो आइसोमर्स लिखते हैं इधर, आइसोमर्स एंड जियोमेट्रिक देखते हैं सबसे पहले, यानी कि सिस्ट्रांस। अच्छा जी, अब जो है वो हम ज्योमेट्रिक सिस्ट्रांस को देखते हैं। तो इसमें जो है ना वो दो टाइप्स होंगे जो हम देखेंगे। सो सबसे पहले हम ओपन, देखो चेन जो होती है ना वो ओपन चेन होती है और क्लोज चेन होती है। हम सबसे पहले जो है ना वो देखते हैं ओपन चेन को। ठीक है, ऑर्गेनिक कंपाउंड में दो किस्म के कंपाउंड होते हैं, एक जो होते हैं वो एलिफैटिक होते हैं और दूसरे जो होते हैं वो एरोमेटिक होते हैं। फ़र्क क्या होता है जी, जो एलिफैटिक होते हैं वो ओपन चेन होते हैं और जो एरोमेटिक होते हैं वो क्लोज चेन होते हैं। एरोमेटिक आप पढ़ोगे A2 में, एलिफैटिक आप पढ़ लेते हो AS में। ठीक है, तो ये तो आपको थोड़ी सी मैंने ओपन और क्लोज चेन की बातें थी,
वो बतानी थी। तो ये एलिफैटिक और एरोमेटिक को यहाँ पे क्लोज करते हैं, ठीक है, और गौर करते हैं ओपन चेन सिस ट्रांस आइसोमर्स की तरफ। तो देखते हैं जी कि ओपन चेन में या एलिफैटिक में क्या होता है। इसकी जो है वो आपके पास दो कंडीशंस होती हैं जिसकी वजह से ये सिस ट्रांस आइसोमरिज्म इसमें होती है। वो क्या कंडीशंस होती हैं वो भी हम देखते हैं। पहली जो कंडीशन है वो होती है कि जो सी डबल बॉन्ड सी बॉन्ड लाजमी होना चाहिए, एल्कीन कार्बन टू कार्बन डबल बॉन्ड ज़रूर होना चाहिए। ये करता क्या है ये कार्बन टू कार्बन डबल बॉन्ड, ये रोटेशन ऑफ कार्बन को रिस्ट्रिक्ट करता है, ठीक है। इसकी मैंने आपको जब लाइव वो हुई थी हमारा लेक्चर हुआ था उसमें मैंने 3D एनिमेशन भी बताई थी, ठीक है। दूसरी है कि डबल बॉन्डेड कार्बन एटम्स, डबल बॉन्डेड कार्बन एटम्स मस्ट हैव डिफरेंट ग्रुप्स, जो कार्बन है डबल बॉन्डेड उसके पास डिफरेंट ग्रुप्स अटैच होने चाहिए, ठीक है, डिफरेंट ग्रुप्स। एग्जांपल देखते हैं इसकी, एक ये जो कार्बन टू कार्बन डबल बॉन्ड प्रेजेंट होते हैं ना मोशन को रोटेशन को रिस्ट्रिक्ट करता है, इट रिस्ट्रिक्ट्स द रोटेशन ऑफ द पाई बॉन्ड, ठीक है। जो कार्बन टू कार्बन डबल बॉन्ड होता है मैं लिख देता हूँ इधर, रिस्ट्रिक्ट्स रोटेशन ऑफ कार्बन कार्बन, ठीक है। सो अब जो है वो हम देखते हैं एलिफैटिक की एग्जांपल क्या हो सकती है, ठीक है। एक सेकंड दीजिएगा, इजी एग्जांपल देखते हैं ज़रा स्टार्ट में। आपके पास कंपाउंड है ब्यूट टू इन, ठीक है, तो उसका मैं लिख देता हूँ आपको CH3CH डबल बॉन्ड CH3। ये जो कार्बन टू कार्बन डबल बॉन्ड है बीच में प्रेजेंट है, अगर ये मैं इधर उधर टर्मिनल्स पे लगा दूँ तो सिस ट्रांस ज्योमेट्रिक आइसोमर्स नहीं बनेंगे, ठीक है, क्योंकि फिर डबल बॉन्डेड कार्बन एटम्स के पास डिफरेंट ग्रुप्स नहीं होंगे, ठीक है। अब इसके सिस ट्रांस आइसोमर्स बनाते हैं, सो जब हम इनके बनाते हैं तो सबसे पहले हम सी डबल बॉन्ड सी लिखते हैं बीच में, ऐसे बॉन्ड बना के हाइड्रोजन लिख दिया, CH3 लिख दिया और H लिख दिया और CH3 लिख दिया, ठीक है। ये जो है सिस ब्यूट टू इन है, जब दो एटम्स सेम दो एटम्स साथ साथ प्रेजेंट हैं तो वो सिस ब्यूट टू इन होगा, और जब वो अपोजिट आ जाएंगे जैसे ये H और H अपोजिट आ गए या ये CH3 और CH3 ऑपोजिट आ गए तो ये ट्रांस हो जाएगा, सो दिस विल बी ट्रांस ब्यूट टू इन, ठीक है। थोड़ा सा एक सेकंड गलत होगी अरेंजमेंट, ऐसे CH3 इधर था, CH3 इधर है और यहाँ पे हाइड्रोजन और हाइड्रोजन, वो उसके मुताबिक मुझे बनाना चाहिए था, ठीक है। सो ये ट्रांस ब्यूट टू इन हो गया, ठीक है। अब जो है वो अगर मैं आपको कहूँ कि इसका स्केलेटल फार्मूला बनाएं तो आप बना सकते हैं, बिल्कुल बना सकते हैं, बहुत आसान है इसका स्केलेटल फार्मूला। सिस ब्यूट टू इन में तो आपने सिंपली ये करना है और ये डबल बॉन्ड आपने शो कर दिया, ठीक है। सो ये तो इतना इजी था सिस का। ट्रांस में क्या होगा जी, ट्रांस में आपने ये ऐसे और ऐसे हो गया और यहाँ पर डबल बॉन्ड शो करके ये ट्रांस ब्यूट टू इन का स्केलेटल फार्मूला बन गया, ठीक है। तो इस तरह आपने इसके स्केलेटल फार्मूलाज बना दिए। दूसरी जो हमारे पास है साइक्लिक कंपाउंड्स की, एरोमेटिक जो कंपाउंड्स हैं, अब उनको देखते हैं कि साइक्लिक कंपाउंड्स में कहाँ पे ज्योमेट्रिक आइसोमर्स होते हैं। इसकी जो है ना, लिख लेता हूँ साइक्लिक कंपाउंड्स या और लिगेंड से एरोमेटिक कंपाउंड्स, ठीक है। इनकी जो नेमिंग शेमिंग है ना,
वो आपके सिलेबस में नहीं है, तो उसके ऊपर मैं अपना टाइम नहीं ज़ाया करता ना आपका करता हूँ। मैं सिर्फ थोड़ी सी आपको कंडीशन बता देता हूँ कि इसकी कंडीशंस क्या होती हैं, ठीक है। पहली कंडीशन जो है ना इसकी, वो ये है कि जी कार्बन टू कार्बन डबल बॉन्ड की कोई ज़रूरत नहीं है, ना भी हो तब भी वो सिस ट्रांस बना जाएगा, ठीक है। नो कंडीशन फॉर सी डबल बॉन्ड सी। लेकिन जो दो बाकी कंडीशंस हैं वो कौन सी हैं जी, सबसे पहली जो है वो है दैट कार्बन मस्ट बी sp3 हाइब्रिडाइज्ड, ठीक है। कार्बन मस्ट बी sp3 हाइब्रिडाइज्ड। इसमें ये होता है कि यानी कि sp3 हाइब्रिडाइजेशन का मतलब ये है कि सिंगल बॉन्डेड कार्बन होगा, ठीक है। ऑल बॉन्ड्स आर सिंगल बॉन्ड, नो डबल बॉन्ड, ठीक है। इसलिए नो कंडीशन फॉर सी डबल बॉन्ड सी ऊपर लिखा था, ठीक है, सिंगल बॉन्डेड। दूसरी कंडीशन ये है कि टू सब्सटीट्यूएंट्स ऑन डिफरेंट कार्बन्स, टू सब्सटीट्यूएंट्स ऑन डिफरेंट कार्बन, ठीक है। सो इसकी जो है वो कोई आपके सिलेबस में नेमिंग शेमिंग नहीं है, सो मैं इसके ऊपर जो है ना अपना ना आपका टाइम वेस्ट करता हूँ। इसको बस आप यहीं तक ही रखें, ठीक है, और इसके ऊपर ज़्यादा आपने कोई आ जाए क्वेश्चन तो वो फिर आप आएगा, वैसे तो आएगा नहीं, लेकिन अगर पास्ट में कोई आया हुआ तो उसको आप छोड़ दीजिएगा, अब नहीं आया आने वाला, ठीक है। पहले भी वैसे ही नहीं था, ठीक है। सो ये जो थी ये ज्योमेट्रिक या सिस ट्रांस आइसोमेरिज्म थी। अब जो है वो हम देखते हैं ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म, ठीक है। ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म बहुत इम्पॉर्टेंट है, और ये जो है ये आपके A2 में भी वो पूछता है, ठीक है। A2 में तो पूछता ही ऑप्टिकल है मोस्टली, ठीक है, क्योंकि और ये ऑप्टिकल ट्रांजिशन मेटल्स में भी A2 में आते हैं, AS में नहीं आते, ठीक है। A2 के भी स्टूडेंट सुन रहे होंगे, इसलिए मैं बता रहा हूँ साथ साथ A2 को भी थोड़ा सा कर रहा हूँ। सो डेफिनेशन आती होती है ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म की, और वो क्या है जी कि दे आर नॉन सुपर इम्पोजिबल मिरर इमेजेस, ठीक है, नॉन सुपर इम्पोजिबल मिरर इमेजेस। मतलब ये कि जब उनका आप ये जो इमेजेस होती हैं वो मिरर है, ठीक है, जब उनको एक दूसरे के ऊपर रखोगे तो वो कंपाउंड एक दूसरे के ऊपर नहीं आएंगे, ठीक है, वो अपोजिट हो जाएगा, ठीक है। इसमें एक चीज़ जो है वो देखने वाली है कि भाई कायरल कार्बन क्या होता है, ठीक है। वेरी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन ऑफ कायरल कार्बन है कि भाई कायरल कार्बन जो होता है वो क्या होता है। सो कायरल कार्बन इज़ अ कार्बन विच हैज़ विच हैज़ कायरल कार्बन। ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म की है वो है कि कायरल कार्बन मस्ट बी प्रेजेंट, ये इसकी जो है ना वो कंडीशन है कि कायरल कार्बन होना मस्ट होना चाहिए। कायरल कार्बन क्या होता है जी, अ कार्बन विच हैज़ फोर डिफरेंट ग्रुप्स अटैच टू इट, ठीक है, फोर डिफरेंट एटम्स और फोर डिफरेंट ग्रुप्स ऑफ एटम्स, ठीक है, वो अटैच होंगे, फोर डिफरेंट ग्रुप्स अटैच्ड टू इट, ठीक है। तो उसको हम कहते हैं कि भाई कायरल सेंटर है। ऑप्टिकल आइसोमेरिज्म के लिए हम जो है जो एग्जांपल लेंगे वो होगी लैक्टिक एसिड की या 2-hydroxybutanoic एसिड की, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट एसिड है लैक्टिक एसिड, बॉडी के अंदर भी बायो वालों को पता होगा, और उसको ये हम एग्जांपल लेते हैं। उसका स्ट्रक्चर देखो, CH3COH, यहाँ पर BH और यहाँ पे H आ जाएगा और C डबल बॉन्ड OH, ठीक है। तो ये इसका जो नाम होगा वो 2-hydroxybutanoic एसिड होगा, ठीक है। अब इसमें कायरल कार्बन आइडेंटिफाई करो कि वो कहाँ पे है, एक 2-hydroxy थोड़ा सा अलग अलग करके लिखूँ क्लियरली ताकि आपको नजर आए, 2-hydroxybutanoic एसिड, ठीक है। इसमें जो है वो आप आइडेंटिफाई करो कि कायरल कार्बन कौन सा है। तो इसमें जो कायरल कार्बन ये येलो वाला है जो मैंने हाईलाइट किया है, क्यों, क्योंकि एक जगह पे आपके पास CH3 है, एक जगह पे OH है, एक जगह पे H है और एक जगह पे C डबल बॉन्ड OH है। अब इसका जो है वो ऑप्टिकल आइसोमर बनाते हैं कि भाई इसका ऑप्टिकल आइसोमर कौन सा है, ठीक है। सो ये देखो, सबसे पहले हम COOH लिखेंगे, फिर यहाँ पे डॉटेड लाइन के साथ शो करेंगे COOH,
फिर जो है वो हम एक वेज्ड बॉन्ड से शो करेंगे हाइड्रोजन, और फिर यहाँ से शो करेंगे CH3, ठीक है। और ये जो है ना, ये मैंने आपको बॉन्डिंग वाले चैप्टर में बताया था कि इन तीनों टाइप के बॉन्ड्स का मतलब क्या होता है, ठीक है। फिर जो है वो हम ये करेंगे कि हम इसका मिरर इमेज बनाना है, ठीक है। अब हमने तो मिरर इमेज में हमने इसको बिल्कुल उल्टा कर देना है। तो मैं यहाँ पे मिरर इमेज बनाता हूँ। ये लाइन्स क्या शो कर रही है कि भाई मिरर इमेज बन रहा है, ठीक है। यहाँ पे COH, ये डॉटेड लाइन अभी इस तरफ आ जाएगी, ठीक है। COOH इधर आ जाएगा और वेस्ट बॉन्ड भी इधर इस तरफ हो जाएगा हाइड्रोजन, और यहाँ पे CH3 हो जाएगी, ठीक है। तो ये इसकी मिरर इमेज बन गई है, ठीक है। अब ये देखने के लिए कि ये ऑप्टिकल आइसोमर, मैं जो हूँ वो इसको उठाता हूँ, और इसको उठा के अगर मैं इस कंपाउंड के ऊपर रख दूँ, ठीक है, तो ये आप देख सकते हो कि यहाँ पे क्या हुआ जी, COOH जहाँ पे था वहाँ पे अब CH3 आ गया, जहाँ पे COOH था वहाँ पे अब CH3 आ गया, ठीक है। और हाइड्रोजन जो है वो आपस में क्रॉस हो गए हैं, ठीक है, और OH उधर के उधर ही है, ठीक है। सो ये जो है ये उसका ऑपोजिट बन गया, उस कंपाउंड का, उस कंपाउंड का मिरर बन गया। मिरर इमेज क्या होता है, ऑपोजिट हो जाते हैं, ठीक है। तो ये जो थे, ये इस तरह आपके ऑप्टिकल आइसोमर्स जो हैं वो आते होते हैं, ठीक है। जी अब जो है हम जो है वो एल्केन्स की रिएक्शंस की तरफ आते हैं, ठीक है। अब ये एल्केन्स के रिएक्शन जितने भी ऑर्गेनिक के रिएक्शन थे वो तो मैंने बहुत अच्छे तरीके से कंपाइल हुए हुए हैं, और वो अवेलेबल भी है आपके लिए नीचे कमेंट्स में। मैंने डिस्क्रिप्शन में इनका लिंक शेयर किया हुआ है, आप वहाँ से डाउनलोड भी कर सकते हैं, ठीक है। तो मैं अब जो है ना वो अपना टाइम वेस्ट नहीं करना चाहता उन्हीं रिएक्शन को दोबारा अगेन एंड अगेन लिख लिख के, ठीक है ना। ये आपका टाइम वेस्ट करना, मैंने ऑलरेडी लिखे हुए हैं, मैं एक्सप्लेन करूँगा, ठीक है। तो लेकिन आपने जरूर लिखिएगा, जब तक आप लिखेंगे नहीं ना आपको ये समझ नहीं आएगा। और ऑर्गेनिक तो है ही ऐसी कि जितनी दफ़ा आप लिखेंगे उतनी तो अच्छी समझ आएगी। थोड़ी सी एल्केन्स की बातें मैं लिख लेता हूँ यहाँ पे। तो वो ये है कि यार ये जो है ये सैचुरेटेड होती है, ठीक है, यानी कि सी डबल बॉन्ड सी सिंगल बॉन्ड दो। दूसरी बात, ये लीस्ट रिएक्टिव है, ठीक है। अब ये लीस्ट रिएक्टिव क्यों है, उसकी दो रीजन है। ये है कि ऑल बॉन्ड्स आर सिग्मा, ठीक है, और उसके अलावा जो दूसरी रीजन है वो ये है कि इट हैज नॉन पोलर बॉन्ड्स, ठीक है। एल्केन्स के जो रिएक्शन होते हैं, सबसे पहले आपका ऑक्सीजन होता है, फिर फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन और क्रैकिंग है। फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन मशहूर है जमाना रिएक्शन में, कोशिश करते हैं किसी ना किसी। सबसे पहले जो है ना स्टार्ट करते हैं कंबस्शन। कंबस्शन जो होती है ना, क्या होती है बेटा, कंबस्शन होती है बर्निंग ऑफ एनी ऑर्गेनिक सब्सटेंस इन द प्रेजेंस ऑफ ऑक्सीजन, ठीक है। कंप्लीट में क्या होता है कि आपके पास टू या H2O होता है, इनकम्प्लीट में आपके पास CO2 भी बन सकता है और C भी बनता है। C जो है इसको हम सूट कहते हैं, ये सॉलिड पोलूटेंट है, ठीक है। कंबस्टन की जो एग्जांपल जो है ना वो बहुत ज़्यादा है, और कंबस्टन जो होती है वो एल्केन्स में, एल्केन्स में एल्कोहल्स तीनों में, ठीक है। एग्जांपल देखिए आप, तो ये है एग्जांपल पेताश है, ठीक है। ये हमने देखे CH4 की कंबस्टन बाई टू हो वो इनकम्प्लीट में देखा, हमने CO का CH2O प्रोड्यूस करवाया, ठीक है।
लीजिए, सही है। तो हमने एक क्वेश्चन दिया था कैंडिडेट्स को, यार C4H10 है, इसकी आपने इनकम्प्लीट कंबशन करनी है, ठीक है, और आपने जो है वो सॉलिड पोलूटेंट बनाना, ठीक है, ठीक है, एक सॉलिड पोलूटेंट। और मजे की बात है, मजे की तो नहीं है, शर्मिंदगी की बात, 80% स्टूडेंट्स ने ये क्वेश्चन गलत किया, ठीक है। तो देखो, आपके पास जब आप करते हो तो ये जो कार्बन है ना, ये सॉलिड पोलूटेंट है, ठीक है, ये सॉलिड है, CO2H2O सॉलिड पोलूटेंट नहीं है। स्टूडेंट्स वहाँ पे CO2 भी लिखा है, CO भी लिखा है, H2O भी लिखा है, C बनाना। देखो तो किस तरह बनाओगे, प्लस O2 करेंगे। इसमें करना ये है ना कि आपने H2O तो बनाना ही बनाना है, तो वाटर बनी, या वाटर के अलावा नहीं होगा, आप बस C बन जाएगा। फिर आप बैलेंस कर दोगे, 5 कर दो, 4 कर दो, और ये 5/2 हो जाएगा, ठीक है। तो ये जो है ना स्टूडेंट्स को दिया, स्टूडेंट्स ने ये गलत किया था काफी हद तक, ठीक है। तो ये जो थी आपके पास कंबस्टन रिएक्शन था। अब हम जो करने वाले हैं वो है फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन, मशहूर है जमाना रिएक्शन जो हमेशा आता होता है, ठीक है। ये देखिएगा, फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में क्या होता है, ये जो फ्री रेडिकल है ये हाईली रिएक्टिव है, और ये प्रोड्यूस कैसे होता है, ये अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है। फ्री रेडिकल क्या होता है, अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जिसकी वजह से, यही वजह होती है कि ये जो है वो मोस्ट हाईली रिएक्टिव होता है, ठीक है। और ये प्रोड्यूस कैसे होता है, होमोलिटिक फिजन से, ठीक है। देखो, ऑर्गेनिक केमिस्ट्री में बॉन्ड ब्रेकिंग जो है ना दो किस्म की है, होमोलिटिक फिजन और हेट्रोलिटिक फिजन। होमोलिटिक फिजन में क्या होता है जी, फ्री रेडिकल्स बनते हैं, और हेट्रोलिटिक फिजन में आयन बन जाते हैं, ठीक है। फ्री रेडिकल्स कैसे बनते हैं तो हम अभी फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन में देखते हैं। हम जो एग्जांपल करेंगे वो होगी रिएक्शन, रिएजेंट जो होता है हैलोजन एल्केन होता है, एग्जांपल है, यूज हो सकता है। रिएक्शन कंडीशन सनलाइट और यूवी रे। सबसे पहला जो स्टेप होता है ना इनिशिएशन का होता है, ठीक है, रिएक्शन का होता है। उसमें क्या होता है, जो आपके पास सीएल एल बॉन्ड है ये टूटता है, और ये अपना इलेक्ट्रॉन इसको देता है, ये अपना इलेक्ट्रॉन इसको देता है, ये जो इनके पास इलेक्ट्रॉन थे और बॉन्ड यहाँ से टूट होमोलिटिकली, तो ये आपके पास 2 Cl फ्री रेडिकल, ठीक है। तो ये आपका स्टेप था इनिशिएशन का, ठीक है। फिर जो देखते हैं आप, ठीक है, ये आपके पास यहाँ से इलेक्ट्रॉन इसके पास गया, यहाँ से इलेक्ट्रॉन, और इस एरो सीएल पे नहीं है, ये इलेक्ट्रॉन से जाएगा, ठीक है, और आपके पास 2 Cl
फ्री रेडिकल बन जाएंगे। कैटलिस्ट यूज हो सकते हैं रिएजेंट, रिएक्शन कंडीशन, टेम्परेचर, प्रेशर, कैटलिस्ट, ठीक है। दूसरा जो स्टेप है वो है प्रोपगेशन। के बाद आपके यह प्रोपगेशन, प्रोपगेशन में ये होता है कि जो आपका फ्री रेडिकल है वो नॉर्मल मॉलिक्यूल तक रिएक्ट करेगा, वो जो है वो नॉर्मल फ्री रेडिकल जाएगा, फ्री रेडिकल जाएगा नॉर्मल जाएगा फ्री रेडिकल के अंदर। जैसे आप नोटिस करते हैं कि ये आपके पास ये फ्री रेडिकल था, ठीक है, ये चला गया नॉर्मल मॉलिक्यूल आपका चला गया फ्री रेडिकल के अंदर, ये चला गया नॉर्मल मॉलिक्यूल। इसी तरह फ्री रेडिकल रिएक्ट करेगा नॉर्मल मॉलिक्यूल के, ये नॉर्मल मॉलिक्यूल बन गया, ये फ्री रेडिकल बन गया। थ्योरेटिकली आप टाइम जब आप एग्जाम देते हैं तो यहाँ पे जो है ना रिएक्शन हो गया स्टॉप, ये आप इसको आगे यहाँ ये फाइनल प्रोडक्ट बना के बस शो करके छोड़ देते हो। मैंने ना देखिए यहाँ CCl4 तक में चला दिया बनाता बना, ठीक है, ना भी जाओ चले जाओ फर्क नहीं है, लेकिन एग्जाम में आपकी जगह होगी कि आप इससे ज़्यादा स्टेप्स प्रोपगेशन के शो करो, ना इतने मार्क्स होंगे कि आप होगे कि यार मैं इतने मार्क्स के लिए इतनी मेहनत नहीं कर रहा, ठीक है, और ना इतना टाइम होगा आपके पास, और गलती के चांसेस जो है ना वो ज़्यादा हो जाएंगे कि अगर ये तो फॉर एग्जांपल CH4 से मैंने स्टार्ट किया, अगर C2H6 आ जाए C3H7 आ जाए तो गलती के चांसेस बढ़ जाएंगे। आप इतने आपको मैंने नहीं सिखाया, ना कोई भी टीचर नहीं सिखाता, ठीक है। तो ये यहाँ तक करके एक क्लोरीन उसके अंदर ऐड करके ना छोड़ दें, ठीक है। तीसरा स्टेप जो होता है वो होता है टर्मिनेशन, ठीक है बेटा। देखिएगा टर्मिनेशन में क्या होता है, टर्मिनेशन में फ्री रेडिकल जो होते हैं ना वो रिएक्ट कर जाते हैं, ठीक है। एग्जाम्पल नहीं बेटा, ये प्रोपगेशन स्टेप थी, मैं एग्जाम्पल देता हूँ। एल जब ऐसे हुआ और ये CL डॉट एग्जाम्पल लो कि ये जो रिएक्शन था ना वो हो रहा है एक बीकर के अंदर, ठीक है, ये रिएक्शन हो रहा है एक बीकर के अंदर, ठीक है। तो अब ये है ना जब ये प्रोड्यूस हुआ है तो अब टर्मिनेशन होनी है, फ्री रेडिकल को आपस में रिएक्ट कर देंगे। तो इसकी कितनी पॉसिबिलिटीज होंगी कि ये CnCl आपस में रिएक्ट करे, ये और ये आपस में रिएक्ट करें, ये और ये आपस में रिएक्ट करके ये बना दें, ठीक है। तो ये आपके पास टर्मिनेशन के फ्री रेडिकल्स कंबाइन टू फॉर्म मॉलिक्यूल्स, ये तीन पॉसिबिलिटीज हैं आपके पास, ठीक। लेकिन लेकिन एग्जाम के अंदर आपने अपनी तरफ से पूरी कोशिश करनी है कि आपने ये वाला स्टेप नहीं लिखना, ठीक है, जिसमें क्लोरीन और क्लोरीन के फ्री रेडिकल्स फॉर्म हो रही है, ठीक है। दिस इज नॉट प्रेफर्ड, ठीक है, व्हाई, क्योंकि एग्जामिनर इसके मार्क्स नहीं देगा आपको, ठीक है, इसके मार्क्स नहीं मिलेंगे। आप इन दोनों में से कोई एक लिख के आओगे टर्मिनेशन स्टेज में, ठीक है, फिर मार्क्स मिलेंगे, कोई बात नहीं, याद रखना। अब एग्जाम्पल लो, मुझे ये बताओ कि ये फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन हमने करवा दी, अब ये तीन जो स्टेप्स थे इनिशिएशन, प्रोपगेशन, टर्मिनेशन, ये सबसे फास्टेस्ट स्टेप कौन सा था? इसमें जो सबसे फास्टेस्ट स्टेप था ना वो टर्मिनेशन था, ठीक है, दिस इज द फास्टेस्ट। व्हाई इज इट द फास्टेस्ट? बिकॉज यहाँ पे देखो फ्री रेडिकल्स है, ठीक है, और फ्री रेडिकल्स आपस में रिएक्ट करती हैं और वो मॉलिक्यूल बना रही है एक नॉर्मल, ठीक है, तो वो जो है वो रिएक्शन जल्दी हो जाता है, तो वो फास्ट रिएक्शन है, ठीक है। तीसरा रिएक्शन एल्केन्स का और आखिरी एल्केन्स का रिएक्शन है क्रैकिंग,
ट्रैकिंग में ये होता है कि लॉन्ग चेन हाइड्रोकार्बन्स स्मॉलर चेन हाइड्रोकार्बन्स में प्रोड्यूस होती हैं। इसकी जो है वो दो कंडीशंस होती हैं। एक कंडीशन ये होती है कि आप Al2O3 या SiO2 कैटलिस्ट एट हाई टेम्परेचर दो, या आप क्या करो कि हाई टेम्परेचर और प्रेशर दे दो, ठीक है। तो ये आपके पास ऑप्शन होती है। एक पॉसिबिलिटी है लार्जर एल्केन से आपके पास स्मॉल एल्कीन, लार्जर स्मॉल एल्कीन और एल्कीन, और लार्जर एल्कीन से डायरेक्ट एल्कीन और हाइड्रोजन निकल, ठीक है। तो ये आपके पास एल्कीन से रिएक्शन थे, एल्कीन के तीन ही रिएक्शन थे जो आते होते हैं। अब जो है वो हम एल्कीन्स को स्टडी करेंगे। एल्कीन्स जो है ना, ये बहुत ही इम्पोर्टेंट है आपके एएस के ऑर्गेनिक में, और इसमें से ना एग्जाम में बहुत से कॉन्सेप्ट्स आपके चेक कर रहे होते हैं, और ये बहुत इंपॉर्टेंट है और ये आते भी हैं, ठीक है। तो इसमें आपने सोचना कि भाई ये नहीं आएगा, ये कम आएगा, ये अच्छा खासा आएगा, ठीक है। एल्कीन्स हमेशा आता है। एल्कीन्स में फंक्शनल ग्रुप जो है वो कौन सा होता है? आपका सी डबल बॉन्ड सी होता है। ये अनसेचुरेटेड होते हैं, ठीक है, अनसेचुरेटेड हाइड्रोकार्बन है। जिसमें भी आपका सी डबल बॉन्ड या ट्रिपल बॉन्ड आएगा उसको हम अनसेचुरेशन कहते हैं, ठीक है। और एल्कीन्स जो होते हैं ना, दे आर वेरी रिएक्टिव, ठीक है। एल्कीन्स आर मोर रिएक्टिव देन एल्केन्स, ठीक है। व्हाई आर दे अट्रैक्टिव रिएक्टिव मोर रिएक्टिव? बेटा देखिएगा, यहाँ पे अगर मैं फॉर एग्जाम्पल एग्जाम्पल लेता हूँ भाई इथीन की, सो ये आपके पास सी है, सी है, एच है, एच है, एच है, हाइड्रोजन है, यहाँ पे डबल बॉन्ड है। सो देर इज अ क्लाउड ऑफ पाई बॉन्ड्स प्रेजेंट ऑन टॉप एंड ऑन द बॉटम, ठीक है, जिसकी वजह से ये रिएक्टिव हो जाती है। एल्कीन्स के जो रिएक्शंस होते हैं वो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शंस होती हैं, ठीक है। सो वो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शंस होते हैं जो आपको हम अभी कराएंगे। इसके अलावा हम विदाउट एक और भी बात मैं आपको बता दूं कि आपको क्या न्यूक्लियोफाइल और इलेक्ट्रोफाइल में डिफरेंस भी पता होना चाहिए। तो इनमें क्या डिफरेंस है मेरे बेटे? इसमें ये डिफरेंस है कि देखो, न्यूक्लियोफाइल जो होता है ना वो नेगेटिवली चार्ज होता है, इलेक्ट्रोफाइल पॉजिटिवली चार्ज होता है, ठीक है। या तो इस पॉजिटिवली चार्ज होता है या पार्शियल पॉजिटिव चार्ज होता है, ठीक है। और ये जो है नेगेटिवली चार्ज होता है। इसके पास लोन पेयर होता है, ठीक है। इलेक्ट्रोफाइल के पास कोई लोन पेयर नहीं होता। फॉर एग्जाम्पल लोन पेयर की एग्जाम्पल क्या है? सी एल नेगेटिव, ये लोन पेयर। सी एन नेगेटिव, ये लोन पेयर। ओ एच नेगेटिव, ये लोन पेयर, ठीक है। उसके अलावा ये जो है ना न्यूक्लियोफाइल, ये इलेक्ट्रॉन रिच है, ठीक है। और जो इलेक्ट्रोफाइल है आपका वो इलेक्ट्रॉन पुअर है, ठीक है, ये डिफरेंस है। तो आपने इस तरह इसको देखना है, ठीक है। अब जो है वो हम इनके रिएक्शंस की तरफ आते हैं। जो सबसे पहला रिएक्शन मैं आपको करवाता हूँ वो है एडिशन रिएक्शन। अच्छा, रिएक्शंस ऑफ एल्कीन देखो, टेबल मैंने इसे समराइज कर, तो कंबस्टन है, हाइड्रोजनेशन है, हैलोजनेशन है, हाइड्रोजन हैलाइड की रिएक्शन स्कीम है, ऑक्सीडेशन है, और एडिशन पॉलीमराइजेशन है, ठीक है। हम जो है सबसे पहले रिएक्शन विद हैलोजन देखते हैं, हैलोजनेशन को देखेंगे सबसे पहले। देखो कंबस्टन तो हम कर चुके थे, तो रिएक्शन विद हाइड्रोजन तो हाइड्रोजिनेशन होती है, ठीक है। रिएक्शन टाइप कौन सा है जी? इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन और रिडक्शन रिएक्शन। रिएक्शन कंडीशंस क्या होती हैं? निकल एस कैटलिस्ट यूज होता है 150 डिग्री सेल्सियस और एल्केन्स बन जाते हैं, ठीक है। तो ये एक रिएक्शन था। दूसरा रिएक्शन देखिएगा, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन ऑफ इथीन विद ब्रोमीन। अब हमें रिएक्शन करवाना है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन करवाना है विद ब्रोमीन, ठीक है। सो उसका जो है ना वो ये आपके पास है मैकेनिज्म, ये हैलोजिनेशन रिएक्शन है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन है। रिएजेंट्स F2Cl2 Br2I2 हो सकते हैं, F2 एक्वस, और ये एक्वस फॉर्म में भी हो सकते हैं। फ्लोरीन से आयोडीन जाओगे तो रेट ऑफ रिएक्शन कम होता जाएगा, ठीक है। सो अगर Br2 यूज करोगे तो कोई कलर चेंज नहीं होगा, Br2 एक्वस यूज करोगे तो
तो जो है ना वो आपका ब्राउन टू कलरलेस आपका चेंज हो जाएगा। ये एक आइडेंटिफिकेशन टेस्ट भी है फॉर एल्कीन्स, ठीक है। दूसरा आइडेंटिफिकेशन टेस्ट कौन सा है एल्कीन्स के लिए? ऑक्सीडेशन, हाँ वो भी सिखाऊंगा, ठीक है। उसके अलावा हाइड्रोजन हैलाइड्स के साथ जो रिएक्शन है वो ये होता है कि आप जब इसका रिएक्शन करवाते हो तो मार्कोवनिकोफ्स रूल जो है ना वो अप्लाई होता है। मार्कोवनिकोफ्स रूल बेसिकली कहता ये है, देखो ये जो मार्कोवनिकोफ्स रूल है ये कहता है कि ये आपको कॉन्सेप्ट होना चाहिए इसका, आपके एग्जाम में पूछेगा नहीं, ठीक है। इसमें होता यह है कि नेगेटिव पार्ट जो नेगेटिव वो होगा न्यूक्लियोफाइल गोज टू कार्बन विद लेस हाइड्रोजन, ठीक है, वो उसके पास जाएगा। बाकी रिएक्शन कंडीशन नथिंग स्पेशल है। हाइड्रोजिनेशन, हाइड्रेशन, जब हम एल्कोहल्स बनाते हैं एल्कीन में से तो वो इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन है, 300 डिग्री सेल्सियस, 65 ATM, H3PO4 कॉन्सेंट्रेटेड कैटलिस्ट। इसमें भी मार्कोवनिकोफ्स रूल अप्लाई होगा, ठीक है, ये मार्कोवनिकोफ्स रूल का है, ठीक है। दूसरी जो छठी है वो ऑक्सीडेशन है। यस, आइडेंटिफिकेशन टेस्ट फॉर एल्कीन्स भी हम इसको कह सकते हैं। इसमें ये होता है कि देखो या तो दो पॉसिबिलिटीज हैं, या डाइल्यूट एसिडिफाइड कोल्ड KMnO4 इस्तेमाल होगा या हॉट कॉन्सेंट्रेटेड एसिडिफाइड KMnO4 इस्तेमाल होगा, ठीक है। अब क्वेश्चन ये होना चाहिए आपका, भाई ऑक्सीडाइजिंग एजेंट तो K2Cr2O7 भी है, ठीक है, तो वो क्यों नहीं इस्तेमाल होता? तो बेटा वो इसलिए नहीं इस्तेमाल होता कि K2Cr2O7 कैन नॉट ऑक्सीडाइज एल्कीन्स, ठीक है। ये सिंपल सी बात है। एक बात याद रखिएगा कि जब एल्कीन्स की ऑक्सीडेशन की बात करोगे ना तो आप लिखोगे कि KMnO4 यूज होगा, लेकिन एल्कोहल्स की ऑक्सीडेशन जब करेंगे तो उसमें K2Cr2O7 होगा, ठीक है। अब फॉर एग्जाम्पल आपने एल्कीन्स की ऑक्सीडेशन की, और ऑक्सीडेशन जो है वो हो जाती है, सो कलर चेंज क्या होगा, ठीक है, कि आपको कैसे पता चलेगा कि भाई ऑक्सीडेशन हो गया? तो कलर चेंजेस फ्रॉम पर्पल टू कलरलेस, ठीक है, ये रिएक्शन होगा KMnO4 के साथ, ठीक है। K2Cr2O7 के साथ जो कलर चेंज होगा वो मैं आपको बताऊंगा जब हम एल्कोहल्स करेंगे, ठीक है। अब दो पॉसिबिलिटीज थी, हमने कहा था कि भाई दो पॉसिबिलिटीज होंगी जिसमें ये होगा। एक पॉसिबिलिटी ये होगी कि कोल्ड डाइल्यूट एसिडिफाइड KMnO4 इस्तेमाल होगा, और दूसरी पॉसिबिलिटी होगी कि हॉट कॉन्सेंट्रेटेड एसिडिफाइड KMnO4 इस्तेमाल होगा, ठीक है। फर्क क्या होगा इन दोनों में? फर्क ये होगा कि कोल्ड डाइल्यूट एसिडिफाइड KMnO4 में जब ऑक्सीडेशन होगी तो एल्कोहल्स बन जाएंगे, ठीक है, और जो एल्कोहल बनेगा उसको हम कहते हैं डायोल, ठीक है। व्हाट इज मीनिंग ऑफ डायोल? मीनिंग टू OH ग्रुप्स आर प्रेजेंट, ठीक है, दो OH ग्रुप्स प्रेजेंट डायोल। फॉर एग्जाम्पल देखो आपके पास है CH3CH डबल बॉन्ड CH2 प्लस ऑक्सीडेशन, ये एटॉमिक O लिखना है आपने, प्लस वाटर भी आपने ऐड किया H2O, और इससे आपने बनाया CH3CH, यहाँ पे OH आएगा, यहाँ पे भी CH2OH आ जाएगा, ठीक है। सो ये आपने ऑक्सीडेशन होगी। अब हॉट कॉन्सेंट्रेटेड एसिडिफाइड KMnO4 जब इस्तेमाल होगा ना, सो इसमें अब तीन पॉसिबिलिटीज हैं कि इनमें कौन कौन से कंपाउंड बनेंगे, ठीक है। मैं अब उसको एग्जाम्पल आपको करवाता हूँ। अच्छा अब देखना, फॉर एग्जाम्पल आप यूज कर रहे हैं हॉट कॉन्सेंट्रेटेड एच पॉजिटिव KMnO4, ठीक है। पहली पॉसिबिलिटी जो है ना वो ये है कि इफ डबल बॉन्डेड कार्बन हैज टू हाइड्रोजन्स, सो इसमें आपके पास क्या बनेगा? CO2 प्लस वाटर बन जाएगा, ठीक है, अगर डबल बॉन्डेड कार्बन के पास दो हाइड्रोजन है। दूसरी पॉसिबिलिटी आपके पास ये है, इफ डबल बॉन्डेड कार्बन हैज वन हाइड्रोजन एंड वन एल्काइल ग्रुप, देन दैट कार्बन विल ऑक्सीडाइज
इनटू एथनोइक एसिड। ठीक है, फॉर एग्जाम्पल देखिएगा कि आपके पास है CH3 C हाइड्रोजन डबल बॉन्ड CH2 प्लस आपने रिएक्ट किया ऑक्सीजन के साथ। सो अब ये होगा कि ये जो आपका है कार्बन है, ये आपको इधर बना के देगा CO2। ठीक है, और ये जो आपके पास हाइड्रोजन है ये यहाँ आएगा और ये बनाएगा वाटर। ठीक है, प्लस बाकी ये जो कंपाउंड है ये CH3 C डबल बॉन्ड OH बना देगा। ठीक है, अंडरस्टूड? अच्छा, ये अगर आपको समझ आ गया तो मैं आगे जाऊंगा, क्योंकि अगर मैंने एक दफा रेस कर दिया रेस हो जाएगा, तो देख लें एक दफा इसको। ऐसा करें, स्क्रीनशॉट ले लेते हैं, मैं आपके साथ फिर शेयर कर दूंगा। अच्छा जी, अब जो है हम देखते हैं थर्ड पॉसिबिलिटी। थर्ड पॉसिबिलिटी ये है कि इफ डबल बॉन्डेड कार्बन हैज नो हाइड्रोजन, हाइड्रोजन है ही नहीं उसके पास, यानी कि बोथ एल्काइल ग्रुप से उसके पास, देन कीटोन इज फॉर्म्ड। मतलब ये कि देखो CH3 C डबल बॉन्ड ओ नहीं, वो कहां से आ गया, सी डबल बॉन्ड सी, यहाँ पर CH3 है, ये एच है, ये CH3 है। ठीक है, ये डबल बॉन्ड है, यहाँ पे बॉन्ड जो है ना वो यहाँ से टूटेगा इन दो कार्बन के दरमियान। ठीक है, और आपके पास एटॉमिक ऑक्सीजन है, और क्या बनेगा, दो प्रोडक्ट्स बन जाएंगे, एक यहाँ से और एक यहाँ से। सो CH3 C डबल बॉन्ड ओ ओ एच बन जाएगा एक, प्लस CH3 C डबल बॉन्ड ओ CH3 एक ये बन जाएगा। ठीक है, तो यानी कि आप ये एक बात जो है ना वो याद रखिए कि कीटोन इज फॉर्म्ड व्हेन देयर इज अ ब्रांच इन एल्कीन। ठीक है, एल्कीन में ब्रांच आ जाएगी तो कीटोन बन जाएगा। ठीक है, ऑक्सीडेशन जब होगी। ठीक है, तो ये अब आपने लिख लिया, मैं इसकी भी एक सेव कर ली मैंने, ठीक है, स्क्रीनशॉट इसका, क्योंकि अब मैं इरेज करने वाला हूँ और ये बिल्कुल ही खत्म हो जाएगा। ठीक है, अब जो है वो हम आगे आते हैं वापस अपने टॉपिक के ऊपर, और अब हम एडिशन पॉलीमराइजेशन देखते हैं। तो इसमें क्या होता है कि भाई अनसेचुरेटेड मोनोमर्स जॉइन टुगेदर विदाउट एनी लॉस ऑफ मॉलिक्यूल टू फॉर्म अ मैक्रो मॉलिक्यूल। एल्केन्स और एल्कीन्स की एडिशन पॉलीमराइजेशन की रिएक्शन कंडीशंस हाई टेम्परेचर हाई प्रेशर, ये एक एग्जांपल देख लो पॉलीइथीन की। ठीक है, हाँ जी, कि भाई इथीन था, उसका हमने देखो स्ट्रक्चर बनाया, थ्री रिपीटिंग यूनिट शो किए, टू फिर नंबर टू जो है वो एक रिपीटिंग यूनिट है, नंबर थ्री जो है वो स्ट्रक्चर है। ठीक है, तो इतना हमने इसको देख लिया। मैं एक चीज यहाँ पे एक और आपको है ना वो मैकेनिज्म करवाना चाहता हूँ, बिकॉज बहुत से बच्चे ना वो मैकेनिज्म गलत करते हैं। ठीक है, सो उस मैकेनिज्म की तरफ आने के लिए जी, सो मैकेनिज्म जो है वो है एडिशन रिएक्शन इन एल्कीन्स, ये लो। ठीक है, जो हम इक्वेशन देखने वाले हैं वो कौन सी है, वो है मैं लिख देता हूँ यहाँ पे, जो मेन इक्वेशन है उसकी CH3 डबल बॉन्ड CH2 प्लस HCl गिव्स अस HCHHCHHCl। ठीक है, सो ये इक्वेशन है, इसका आपने मैकेनिज्म लिखना है। तो अब मैं इसका मैकेनिज्म लिखता हूँ, वो आपने बोर्ड से देखना है। ठीक है,
तो ये देखो मैं यहाँ पे लिखता हूँ मैकेनिज्म, ठीक है। सबसे पहले है आपने इथीन लो, ठीक है, इसको इस तरह बनाओ, ये एच यहाँ पे लगाओ, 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 ठीक है। और फिर है आपके पास एच है और ये सी एल है, ठीक है। अब होगा ये कि ये जो एच है ये पार्शल पॉजिटिव है, ये सी एल पार्शल नेगेटिव है। अच्छा, मैकेनिज्म में आपने चंद बातें जो है ना जो याद रखनी है वो ये रखनी है कि आपने कर लिया रोस लोन पेयर्स, चार्जेस, डायपोल्स, शो करने मस्ट है, ठीक है। मार्क्स जो है ना वो है ही इन्हीं के, कर्ली एरोज के, लोन पेयर के, चार्जेस के, डायपोल्स के, ठीक है। मूवमेंट ऑफ इलेक्ट्रॉन अब होगी आपकी, यहाँ से ये सीएल के पास जाएगा और ये जो है ना ये डबल बॉन्ड जो पाई बॉन्ड है ये इस एच पॉजिटिव को अटैक करवाएगा, ठीक है। फिर नेक्स्ट स्टेप में ये होगा कि सी, अब ये सिंगल बॉन्ड हो गया, ठीक है, और यहाँ पे एच आ गया, यहाँ पर भी एच आ गया, ठीक है, और यहाँ पर एच आ गया, यहाँ पर एच आ गया, और अभी आपका यहाँ पर भी एच आ गया, ठीक है। और ये जो है ना ये पॉजिटिव आ गया इसके ऊपर चार्ज, ठीक है, ये लो ये इसके ऊपर पॉजिटिव चार्ज आ गया। और ये जो है ना ये सी पॉजिटिव, ये इसको हम क्या कहते हैं अभी, ये जो है ना एक कार्बोकेटाइन बन गया, ठीक है। कार्बोकेटाइन क्या होता है अभी, अभी मैं इस मैकेनिज्म के फौरन बाद कार्बोकेटाइन एक्सप्लेन करूंगा, 2 मिनट सब्र करेंगे, ठीक है। अब होगा ये कि जो सीएल था उसको अपना इलेक्ट्रॉन वापस मिला तो वो फुल नेगेटिव हो गया, ठीक है, और उसके ऊपर जो लोन पेयर है वो अटैक करेगा आके इस इलेक्ट्रोफिलिक कार्बो कैटायन के ऊपर, ठीक है। एंड नेक्स्ट स्टेप में सी सी एच है, एच है, सी एल अटैच हो जाएगा इधर आके, और यहाँ पे तो ऑलरेडी 3 हाइड्रोजन अटैच थे, ठीक है। और ये जो रिएक्शन टाइप है ये इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन है, ठीक है। कौन सा है, इलेक्ट्रोफिलिक एडिशन रिएक्शन। अब हमने जो है ना जो पढ़ा कार्बोकेटायन के बारे में हमने देखा, तो कार्बोकेटायन की थोड़ी सी मैं ब्रीफ सी आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ, ठीक है। ज्यादातर मैंने एक्सप्लेन किया हुआ अपने लेक्चर्स का कंप्लीट। सो इट इज द कार्बन विद कंप्लीट पॉजिटिव चार्ज, ठीक है, एंड इट इज अटैच्ड विद 3 एटम्स, ठीक है, इसके साथ 3 एटम्स होना लाजमी है। एग्जाम्पल देखिएगा। अच्छा जी, अब इसमें जो है ना कार्बोकेटाइन होते हैं 3 किस्म के, ठीक है। अभी कौन से होते हैं, सबसे पहला होता है प्राइमरी कार्बोकेटाइन, दूसरा होता है सेकेंडरी कार्बोकेटाइन, और तीसरा होता है टर्शरी कार्बोकेटाइन। अब हम देखते हैं इनकी एग्जाम्पल, कार्बोकेटाइन की मैं स्ट्रक्चर बनाता हूँ। प्राइमरी देखो, प्राइमरी के साथ एक सी एच थ्री अटैच होता है, ठीक है, और हाइड्रोजन, और हाइड्रोजन। सेकेंडरी के साथ 2 CH3 अटैच होते हैं, और टर्शरी के साथ 3 एल्काइल ग्रुप्स अटैच्ड होते हैं, ठीक है। अब मुझे ये बताओ कि प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी में से सबसे स्टेबल कौन सा होगा। तो जो टर्शरी होता है इट इज मोस्ट स्टेबल, ठीक है, वही बताता हूँ, और प्राइमरी इज लीस्ट स्टेबल, ठीक है। अब होता ही है कि देखो हाउ इज इट स्टेबल एंड अनस्टेबल, मैं कैसे कह रहा हूँ, मैं इस तरह कह रहा हूँ कि देखो ये है मेरे पास प्राइमरी कार्बोकेटायन, ठीक है, और इसके ऊपर जो CH3 है ये जो एल्काइल ग्रुप है ना, ग्रुप इज इलेक्ट्रॉन डोनेटिंग ग्रुप, ठीक है, डोनेटिंग ग्रुप। तो ये जो CH3 है ये इलेक्ट्रॉन डोनेट करेगा इस, तो इन कार्बन के ऊपर पॉजिटिव चार्ज है, ठीक है।
इस कार्बन को, ठीक है, लेकिन एच एच कुछ नहीं करेगा, सो ये कम स्टेबल होगा। सेकेंडरी जो है वो यहाँ से भी इलेक्ट्रॉन दे रहा है, यहाँ से भी इलेक्ट्रॉन दे रहा है, तो ज्यादा इलेक्ट्रॉन कार्बन के ऊपर आ रहे हैं। और टर्शरी जो है ना, वो तीनों डायरेक्शन में से आपके पास कार्बन को वो इलेक्ट्रॉन डोनेट कर रहा है, तो वो सबसे ज्यादा स्टेबल होता है, क्योंकि वो इलेक्ट्रॉन रिच हो जाता है तो उसको ब्रेक करना मुश्किल होता जाता है, ठीक है। तो इसीलिए हम कहते हैं कि जो टर्शरी कार्बोकेटाइन है, इट इज मोस्ट स्टेबल, ठीक है। अब हम एक बात करते हैं जो इस कार्बोकेटाइन से रिलेटेड है, और ये पास पेपर में वो पूछता भी है, कि आपके पास फॉर एग्जांपल कंपाउंड है, एक रिएक्शन है आपके पास CH3 CH2 CH डबल बॉन्ड CH2, CH2 प्लस HCl, और आपके पास अब ये जो रिएक्शन है ना, इसमें आई हैव टू पॉसिबिलिटीज, ठीक है। वो कौन सी पॉसिबिलिटीज है? एक पॉसिबिलिटी ये है, मैं मैकेनिज्म नहीं करवा, ठीक है। एक पॉसिबिलिटी ये है कि मैं यहाँ पे बनाऊं CH3 CH2 CH Cl CH3, ठीक है, और ये मेरे पास जो प्रोडक्ट है वो मेजर है। और अब माइनर प्रोडक्ट इसमें से क्या होगा? CH3 CH2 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 Cl, ठीक है, एंड दिस इज द माइनर प्रोडक्ट, ठीक है। ये मेजर माइनर वाली बात क्या है अभी? वो बात ये है कि देखो, ये जो पहला हमारे पास बना है, जो मेजर है, ये 2-क्लोरो-ब्यूटेन है, और माइनर 1-क्लोरो-ब्यूटेन है, ठीक है। अब फॉर एग्जांपल मैं आपको ये कहूं कि देखो इसका मैकेनिज्म देखो, अब इसको समझने के लिए आपको मैकेनिज्म देखना पड़ेगा। सो मैकेनिज्म ऑफ 1-क्लोरो-ब्यूटेन अगर मैं आपको बना के दिखाऊं, सो वो ये इस तरह है कि देखो CH3 है, CH2 है, CH है, डबल बॉन्ड है CH2, H है, Cl है, पॉजिटिव नेगेटिव, ठीक है। ये आके अटैक इसको करेगा, ठीक है, और फिर क्या बनेगा? CH3 CH2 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 पॉजिटिव चार्ज है, और ये जो Cl नेगेटिव है, इसके ऊपर लोन पेयर है, वो इस कार्बन के ऊपर अटैक करेगा, ठीक है। अब ये जो आपके पास ये बना है CH2 बना है, ठीक है, ये प्राइमरी कार्बोकेटायन है, ठीक है, दिस इज द प्राइमरी कार्बोकेटायन, विच मीन्स इट इज लेस स्टेबल, ठीक है। तो अब जो है ना, वो ये काम इसलिए बनेगा क्योंकि जब ये मैकेनिज्म, ये रिएक्शन हो रहा होगा, तो कंपाउंड की पूरी मर्जी ये होगी कि वो स्टेबिलिटी की तरफ जाए, मतलब कोई कंपाउंड अनस्टेबल तो नहीं होना चाहता ना, वो स्टेबल ही होना चाहता है। सो इसलिए वो कोशिश ये करेगा कि वो 2-क्लोरो-ब्यूटेन बनाए, क्योंकि वो ज्यादा स्टेबल है, ठीक है। सो अब अगर क्वेश्चन यूजली वो पूछता है कि वाई 2-क्लोरो-ब्यूटेन इज अ मेजर प्रोडक्ट, तो वाई, तो उस वाई का रीजन ये है कि इन 2-क्लोरो-ब्यूटेन सेकेंडरी, टू ऊपर सर्कल, सेकेंडरी कार्बोकेटाइन इज फॉर्म्ड विच इज मोर स्टेबल, स्टेबल एज इट रिड्यूसेस द पॉजिटिव इंडक्टिव इफेक्ट, ठीक है। पूरी इसमें ना
ये पॉजिटिव इंडक्टिव इफेक्ट। इस क्वेश्चन में पॉजिटिव इंडक्टिव इफेक्ट का अगर वर्ड नहीं लिखा ना आपने तो बहुत गलती की है। ये आपने वर्ड आंसर में लिखना ही लिखना है, बहुत जरूरी वर्ड है, ठीक है, पॉजिटिव इंडक्टिव इफेक्ट, ठीक है। तो ये रीजन है इसकी कि ये जो है ना ये मेजर माइनर प्रोडक्ट है, ठीक है। अब जो है वो हम आगे आते हैं अगले चैप्टर की तरफ। एल्कीन का चैप्टर हमारा यहाँ पे खत्म हो गया, ठीक है। अब हम आते हैं हैलोजनो एल्कीन की तरफ, ठीक है। हाँ जी, अब हैलोजन एल्केन्स को हम सबसे पहले, हैलोजन्स कौन से होते हैं जी? फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, एस्टेटीन। लेकिन हम एस्टेटीन को नहीं अभी यहाँ पे कर रहे, ठीक है। हम सिर्फ फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन को देखेंगे, ठीक है। सबसे पहले आप देखो ये है आपके पास सी एफ, ठीक है, यहाँ पे साथ हाइड्रोजन अटैच है, ठीक है। फिर है आपके पास सी सी एल, फिर है आपके पास सी बी आर, फिर है आपके पास सी और आयोडीन, ठीक है। अब इसमें जो है वो आप एक ट्रेंड नोटिस कर सकते हो कि बॉन्ड लेंथ जो है ना वो हो रही है कम, ज्यादा हो रही है, ठीक है। सो जब हम डाउन द ग्रुप जाते हैं, ठीक है, सो इसमें क्या होता है, रिएक्टिविटी इंक्रीज होती है, टी इंक्रीजेस डाउन द ग्रुप, एस जो सी आई बॉन्ड है जो बॉन्ड लेंथ सबसे ज्यादा है, बॉन्ड इज वीकर ड्यू टू लॉन्गर बॉन्ड लेंथ, लॉन्गर बॉन्ड लेंथ, ठीक है। सो ये अब जो है वो हम हैलोजन एल्केन्स को बिफोर स्टार्ट किए हम प्रिपरेशन ऑफ हैलोजन एल्केन देखते हैं। ये जो प्रिपरेशन के दो मेथड्स हैं, सबसे पहला जो है वो हमने एल्केन्स में देखा फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन ऑफ एल्केन्स, ठीक है। दूसरा है एडिशन ऑफ हैलोजन इन एल्कीन, जो हमने अभी पीछे देखा एल्कीन में, ठीक है। बाकी जो चार मेथड है ना वो मैं आपको बताऊंगा, वो जो है ना वो आपके आते हैं आगे, अल्कोहल में भी आते हैं, ठीक है, कार्बोक्सिलिक एसिड अल्कोहल में भी आते हैं। सो वो मैं अभी ही करवा दूंगा, ठीक है, ताकि मैं फिर मैं बाद में नहीं करवाऊंगा, ठीक है। सो वो आपने और से मैं अभी ही करवा दूंगा, ठीक है। सबसे पहला देखिएगा ये प्रिपरेशन, लिखते हैं इधर प्रिपरेशन। तो इसका तरीका ये है, सबसे पहला जो मेथड है आपके पास वो है फ्री रेडिकल सब्स्टिट्यूशन, ठीक है, यू हैव विद यू सी टू एच सिक्स प्लस सी एल टू एंड इन द प्रेजेंस ऑफ यूवी लाइट, सनलाइट और यूवी लाइट आप बना लेते हो सी एच थ्री सी एच टू सी एल प्लस एच सी एल, ठीक है। ये आपने मेथड देखा, इस मेथड का नाम क्या है जी? इस मेथड का जो नाम है वो है फ्री रेडिकल, पर मैंने छोटा सा पेंसिल में लिख दिया, ठीक है, सब्स्टिट्यूशन, ठीक है। इसके बाद जो है वो आपके पास दूसरा मेथड है एडिशन ऑफ हैलोजन इन एल्कीन, इसमें क्या होगा सी एच टू डबल बॉन्ड सी एच टू है और मैं अब इसमें बी आर टू ऐड कर देता हूँ, ठीक है। याद रखिएगा बी आर टू एक्वस ऐड नहीं करना, बी आर टू ऐड करना है, ठीक है, सॉलिड फॉर्म में, ठीक है। एक्वस में करेंगे तो वो तो आइडेंटिफिकेशन टेस्ट हो जाएगा, कलरलेस हो जाएगा, ठीक है। कभी तो आपने सोचा है ये कि जो बी आर टू है एक्वस है वो कलर क्यों है और वो एल्कीन में कलरलेस क्यों हो जाता है? कभी आपने सोचा है? कभी आपने इसके ऊपर गौर किया है? वो नहीं किया है,
मैं अभी आपको बताता हूँ बेटा। देखो जब आप ये CH3 CH2+Br2 करते हो, तो जब आप इसका मैकेनिज्म करते हो, मैं पेंसिल से देखता हूँ, CH3 डबल बॉन्ड CH2, इसके ऊपर भी एक क्लाउड है, इसके ऊपर भी एक क्लाउड है, ठीक है। और ये आप Br पॉजिटिव+Br पार्शियल नेगेटिव करते हो, ये पॉजिटिव पॉजिटिव नेगेटिव चार्ज कैसे आ रहे हैं इसके ऊपर? Br की पोल तो कोई ऐसी ऑपोजिट डायपोल्स हैं। सो बेटा होता ये है कि देखो ये किसके पास बॉन्ड है, तो ये अपना बॉन्ड जो है ना वो इसको दे देता है, ठीक है। और ये जो आपका Br बॉन्ड होता है ना, इसके ऊपर चार्जेस इंड्यूस हो जाते हैं जब ये अपना इलेक्ट्रॉन उसको दे देता है, ठीक है। और ब्रोमीन इज रेड ब्राउन इन कलर, ठीक है। और जब ये बॉन्ड आपका यहाँ से टूटता है ना, ठीक है, तो वो कलरलेस हो जाता है, क्योंकि जो आपका ब्रोमीन होता है इट हैज रेड ब्राउन कलर ड्यू टू द Br Br बॉन्ड, ठीक है। वो बॉन्ड जैसे ही टूटता है वो कलरलेस हो जाएगा लिक्विड, ठीक है। ये एक इम्पॉर्टेंट बात थी जो आपको पता होनी चाहिए कि वो कलरलेस क्यों होता है। और यहाँ पे दूसरी बात ये, उसके ऊपर पॉजिटिव नेगेटिव चार्जेस कैसे आते हैं, कि वो अपना क्लोजनेस होती है उसकी उस क्लाउड के साथ इतनी कि उसके ऊपर डायपोल इंड्यूस हो जाता है और वो अपना इलेक्ट्रॉन उसको दे देता है। सो ये वही अब रिएक्शन है। सो इसमें क्या बनेगा, आप CH2 सिंगल बॉन्ड CH2, और यहाँ पे Br और यहाँ पे Br, और इसका नाम क्या है, 1,2-डाइब्रोमोइथेन, ठीक है। और मैं यहाँ पे इसका रिएक्शन लिख देता हूँ, एडिशन ऑफ हैलोजन इन एल्कीन, ठीक है। ये जो दो तरीके थे ये तो अब आपने ऑलरेडी पढ़े हुए हैं, ठीक है, एल्केन में और एल्कीन में। अब हम आते हैं, ये अल्कोहल के रिएक्शन भी हैं, बट मैं आपको इधर ही करवा देता हूँ, मैं अल्कोहल में दोबारा नहीं करवाऊंगा, ठीक है। सबसे पहला तरीका जो है नंबर 3 अब हो गया, ठीक है, में आ जाओ। वो ये है कि आपके पास अल्कोहल है CH3 CH2 OH, आपने रिएक्शन करवा दिया HCl के साथ, ठीक है। तो क्या बनेगा आपके पास, CH3 CH2 Cl+H2O, ठीक है। अब बेटा ये देखो एक बात, ये तो बहुत इजी रिएक्शन, ठीक है, रूम टेम्परेचर पे रिएक्शन हो जाता है। इसका एक तरीका ये है कि एग्जामिनर यूजली ये करता है कि HCl की जगह NaCl+H2SO4 लिख देता है, ठीक है, और ये HCl बनाता है, ठीक है। ये जो HCl है ना, ये In-situ है, ठीक है, ये आपने इसको अंदर ही प्रोड्यूस करना है, ठीक है, बाहर आपने इसको प्रोड्यूस नहीं करना, और ना आपने इसको डायरेक्ट डालना है। क्यों नहीं डालना, क्योंकि HCl इंतहाई टॉक्सिक है, ठीक है, सो वो बहुत डेंजरस हो सकता है लैब में ये करना। सो हम ये करते हैं यूजली कि NaCl लेते हैं और H2SO4 लेते हैं, उनको आपस में रिएक्ट करा के HCl अंदर ही रिएक्शन मिक्सचर के अंदर ही HCl प्रोड्यूस करवा लेते हैं, ठीक है। तो एग्जाम्पल यूजली इस रिएक्शन के साथ HCl भी लिख देता है और NaCl+H2SO4 भी लिख देता है। सो आपने उसको घबराना नहीं है कि भाई ये NaCl H2SO4 तो सिलेबस से बाहर आ गया, वो उसने HCl ही बनाना है और उसने रिएक्ट करना ही करना है, ठीक है। दूसरा रिएक्शन है इसका प्रिपरेशन का, वो तरीका ये है कि CH3 है, CH2 है, OH है, प्लस आपने रिएक्शन करवाया PCl3 के साथ और रिएक्शन बना CH3 Cl+H3 PO3, ठीक है। 3 Cl है तो यहाँ पे 3 लगा दोगे और यहाँ पर भी 3 लगा देंगे, ठीक है। और ये जो रिएक्शन है ये आपका हो जाएगा हीट करना है इसको, ठीक है, PCl3 का वाइड रिएक्शन है PCl3 के साथ जिसको हीट करना है, बाकी HCl PCl5 SOCl2 उनको हीट शीट कोई नहीं करना, वो रूम टेम्परेचर पे ही हो जाएंगे, ठीक है। नेक्स्ट मेथड है 5, PCl5 के साथ CH3 CH2 OH+PCl5 है और इसमें CH3 CH2 Cl+HCl+PO3
HCl3 and this reaction takes place in room temperature. Okay? And whenever HCl produce over, so you have white steamy fumes. The last method for this is for the preparation of halogenyl alkane is number 6, CH3CH2OH plus SOCl2CH3CH2Cl plus SO2 plus HCl, and this takes place in room temperature. ठीक हो गया. सो ये जो थे ये 6 तरीके थे हैलोजन एल्केन बनाने के. सो इनको आपने लाजमी देखना है. ठीक है, अब जो है वो क्लासिफिकेशन ऑफ हैलोजन एल्केन्स भी थोड़ी सी बता दूं कि हैलोजन एल्केन प्राइमरी सेकेंडरी टर्शरी होते हैं. ठीक है, सो प्राइमरी हैलोजन एल्केन क्या होता है कि एक जो बी आर है अल्फा कार्बन है उसके साथ हाइड्रोजन अटैच है. ठीक है, सी एच है, दो हाइड्रोजन अटैच है. ठीक है, सी एच है, सी एच टू है. ठीक है, बात कर लो. दूसरा है सेकेंडरी हाइड्रोजनो एल्केन, उसमें ये होगा सी एच थ्री सी एच एल्फा सी एच थ्री बी आर, जो अल्फा कार्बन है उसके साथ दो अल्काइल ग्रुप्स हैं. तो टर्शरी में अब आपने सोच ही लिया होगा कि क्या होगा टर्शरी, यू नो एल केन. सो उसमें आपके पास सी एच थ्री सी सी एच थ्री सी एच थ्री बी आर. ठीक है, सो उसके टर्शियरी हैलोजन एल्केन में अल्फा कार्बन के साथ तीन अल्काइल ग्रुप्स अटैच हैं. ठीक है, अब जो है वो हम हैलोजन एल्केन्स के रिएक्शंस को देखते हैं कि उनमें क्या हुआ. अब जो है वो हम रिएक्शन देखेंगे हैलोजन एल्केन. ठीक है, सो रिएक्शंस देखते हैं. हैलोजन एल्केन जो है वो दो किस्म के रिएक्शन देता है, न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन और एलिमिनेशन. ठीक है, तो अब हम दोनों को देखेंगे. न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन जो होती हैं जिनको हम SN कहते हैं, इसके अंदर बहुत इम्पोर्टेंट दो मैकेनिजम्स भी हैं. ठीक है, तो वो भी हमने करने हैं और वो आप बहुत से देखते हैं क्योंकि वो आते होते हैं. SN रिएक्शन या न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन फॉर शॉर्ट SN लिखते हैं, वो जो है वो NH3 के साथ है, साइन एन सी एन के साथ है, और हाइड्रोलिसिस रिएक्शन है NaOH के साथ. सबसे पहला रिएक्शन जो है वो है हमारे पास हाइड्रोलिसिस रिएक्शन. ठीक है, यानी कि रिएक्शन विद वाटर. ठीक है, इसमें क्या होता है कि जो आपके पास है हैलोजन एल्केन CH3CH2Cl रिएक्ट करता है HOH वाटर के साथ. ठीक है, और ये आपके पास 3CH2OH प्लस एच सी एल बनाता है. ठीक है, ठीक है जी. और ये जो इसकी कंडीशन क्या होती है, हीट अंडर रिफ्लक्स. ठीक है, दूसरा रिएक्शन जो है
रिएक्शन नंबर टू जो होता है वो मेटल हाइड्रोक्साइड के साथ होता है, ठीक है, विद मेटल हाइड्रोक्साइड के साथ, यानी कि कौन सा रिएक्शन है, सी एच थ्री सी एच टू सी एल प्लस एन ए ओ एच के साथ, ठीक है, एन ए ओ एच के साथ रिएक्शन होता है, और ये है और सी एच थ्री सी एच टू ओ एच प्लस एन ए सी एल बनाता है, और इसकी भी जो कंडीशन है वो है हीट अंडर रिफ्लक्स, ठीक है। अब जो है हम देखने वाले हैं साइनाइड के साथ रिएक्शन, ठीक है, विद केसीएन। सो केसीएन में ये होता है सी एच थ्री सी एच टू सी एल प्लस केसीएन होता है, और जो केसीएन होता है वो एल्कोहलिक होता है, सो हम ए एल सी लिखते हैं ब्रैकेट में, ठीक है। हीट अंडर रिफ्लक्स करेंगे और सी एच थ्री सी एच टू सी एन प्लस के सी एल बन जाएगा, ठीक है। ये जो रिएक्शन है ये एन ए सी एन के साथ भी हो सकता है और के सी एन के साथ भी हो सकता है, ठीक है, और एक कार्बन जो है वो बढ़ जाता है यूजिंग सी एन नाइट्राइल की वजह से, और ये भी जो है वो हीट अंडर रिफ्लक्स हो जाता है, ठीक है। ये अब हम जब नाइट्राइल है, ठीक है, ये जो अब यहाँ पे आपके पास प्रोड्यूस हुआ है सब्सटेंस सी एच थ्री सी एच टू सी एन, ये क्या चीज है, ये प्रोपेन नाइट्राइल है, ठीक है, मैं ब्रैकेट में लिख रहा हूँ प्रोपेन नाइट्राइल, ठीक है। अब नाइट्राइल जो है ना उसकी होती है हाइड्रोलिसिस, ठीक है, नाइट्राइल की आपने करनी है हाइड्रोलिसिस, सो इसमें दो हाइड्रोलिसिस होती है, एक होती है एसिडिक और दूसरी होती है बेसिक, दूसरी होती है बेसिक, ठीक है। एसिडिक हाइड्रोलिसिस और बेसिक हाइड्रोलिसिस में बनता क्या है, सो आओ वो देखते हैं। एसिडिक हाइड्रोलिसिस में ये होता है कि कार्बोक्सिलिक एसिड प्रोड्यूस होता है, ठीक है, एसिड इज प्रोड्यूस्ड, ठीक है, एग्जांपल भी मैं करवाता हूँ। और बेसिक हाइड्रोलिसिस में भी कार्बोक्सिलिक एसिड और उसका सॉल्ट बनता है, ठीक है। एग्जांपल देखो, आपके पास है सी एच थ्री सी एच टू सी एन प्लस एच टू ओ प्लस एच सी एल गिव्स अस सी एच थ्री सी एच टू सी डबल बॉन्ड ओ ओ एच प्लस एन एच फोर सी एल, ठीक है, इसके टू मोल है। इस बात में कि हम जो है वो यहाँ पे ये एच सी एल क्यों ऐड करते हैं, मुझे बता सकता है बेटे, हम इसलिए ऐड करते हैं क्योंकि आप देखिए यहाँ पे जो प्रोडक्ट्स हैं उसमें आपने बन रहा है एक कार्बोक्सिलिक एसिड, ठीक है, और दूसरा एन एच फोर सी एल विच इज द बेसिक कंपाउंड, ठीक है, अमोनिया बन रहा है, ठीक है। अब अमोनिया जो है वो दोबारा इस कार्बोक्सिलिक एसिड के साथ रिएक्शन ना करे, इसी वजह से हम एच सी एल ऐड कर देते हैं, ठीक है। सो बेसिकली इस एच सी एल का मकसद क्या होता है, टू न्यूट्रलाइज NH3, ठीक है, NH3 को न्यूट्रलाइज कर देगा वो, ठीक है। अब जो है वो हम देखते हैं बेसिक हाइड्रोलिसिस को, मैं इसको थोड़ा सा इधर करता हूँ ताकि आप बेसिक में इधर लिख, बेसिक में देखिएगा क्या होता है, चल इधर ये होगा सी एच थ्री
CH3 CH2 CN प्लस 2H2O प्लस 2NaOH ऐड करोगे और जो प्रोडक्ट बनेगा वो CH3 CH2 डबल बॉन्ड OH एक कार्बोक्सिलिक एसिड बनेगा और उसके साथ अब क्या होगा कि ये तो हाइड्रोलिसिस होगा। अब जो आपने NaOH डाला था उसका क्या होगा, उससे ये होगा कि ये जो है ना ये फर्दर बनाएगा आपके पास CH3 CH2 सी डबल बॉन्ड ओ नेगेटिव Na पॉजिटिव प्लस H2O प्लस NH3 ठीक है। सो ये भी बनाएगा। सो ये जो थी नाइट्राइल्स की बने आपको हाइड्रोलिसिस भी इधर ही करवा दी, इधर ही खत्म करवा दी ठीक है। तो आई एम श्योर ये आपको समझ आ गई होगी। अब जो है वो हम रिएक्शन की तरफ वापस आते हैं जो आपके विद केस के अंदर नंबर 4 रिएक्शन जो है विद एथनॉलिक NH3। इसमें ये होगा कि आपके पास हैलोजन एल्केन है CH3 CH2 Cl प्लस NH3 है, एथनॉलिक यानी कि एल्कोहल में डिजॉल्व है AlCl लिख दो और जो प्रोडक्ट बनेगा वो CH3 CH2 NH2 बनेगा और प्लस HCl बनेगा ठीक है। तो ये जो प्रोडक्ट है इसका नाम क्या है, इथाइल अमाइन ठीक है। कंडीशन क्या है जी, हीट अंडर प्रेशर ठीक है। ऑफ कोर्स गैस है तो उसको जब तक प्रेशर नहीं देंगे तो वो जो है सही आपको काम नहीं करेगी ठीक है। सो गैस को देना मस्ट है ठीक है। जो है वो एक पॉसिबिलिटी जो है ना वो हमारे पास ये है कि देखो ये जो आपके पास इथाइल अमाइन बना ये बेसिक है और ये जो HCl है वो एसिड है और ये आपस में रिएक्ट भी कर सकता है CH3 CH2 NH3 पॉजिटिव Cl नेगेटिव बनाने के लिए और ये इसका नाम क्या होगा, इथाइल अमोनियम क्लोराइड ठीक है, ये इसका नाम होगा। सो ये भी बना सकता है। अब जो है जो ये एलोजन एल्केन के रिएक्शन थे जो मैंने सारे के सारे आपको करवा दिए ठीक है। एक और जो है वो अभी रहता है वो मैं चलो अभी करवा देता हूँ, पहले करवा देता हूँ फिर मैकेनिज्म की तरफ आ जाएंगे। अब जो हमारे पास फिफ्थ रिएक्शन है एलिमिनेशन रिएक्शन, ठीक है। अच्छा जी, इसमें ये होगा कि ये है आपके पास हाइड्रोजन सी हाइड्रोजन नहीं यहाँ पे हमारे पास हैलोजन Br हाइड्रोजन और ये जो है ये आपने इसके अंदर ऐड करना है एल्कोहलिक NaOH और आपके पास जो प्रोडक्ट बनेगा वो होगा एल्कीन ठीक है। एल्कीन्स प्रोड्यूस करने का, एल्कीन्स की मैन्युफैक्चर का ये एक तरीका है और साथ NaBr प्लस H2O ठीक है। अब इसका जो रूल है वो क्या है, वो देखो वो ये है कि आपने बेसिकली करना ये है कि हैलोजन जो है ना वो अल्फा कार्बन से रिमूव करो और बीटा कार्बन से रिमूव करो हाइड्रोजन ठीक है और वो उनके दरमियान डबल बॉन्ड बना दो। ये तो 2 कार्बन था ठीक है जो बहुत इजी था ठीक है, इसमें तो अल्फा बीटा आपने आइडेंटिफाई कर लिया
लेकिन अगर मैं एग्जांपल दूं, अगर मैं फॉर एग्जांपल आपको, देखो आपके पास कंपाउंड है CH3 CH Br CH H H, ठीक है। अब इसको आप करो, इसकी एलिमिनेशन करो, सो ये आपके पास अल्फा कार्बन, ये भी बीटा है और ये भी बीटा है, ठीक है। अब इसमें क्या होगा, इसमें पे मेजर माइनर बातें आ जाती हैं कि मेजर क्या होगी और माइनर प्रोडक्ट बनेंगे, ठीक है। ठीक है, तो इसमें ये होगा कि एक पॉसिबिलिटी ये है कि पहले जो है वो आप ये अल्फा बीटा यूज करो, और दूसरी ये है कि फिर आप ये वाली यूज करो, ठीक। सो आए दोनों यूज करते हैं। सबसे पहले हम CH3 CH2 CH डबल बॉन्ड CH2, ठीक है। इसका नाम क्या है, ब्यूट वन ईन, ठीक है। और इसके अलावा जो है वो एक और प्रोडक्ट बनेगा CH3, अब ये दूसरा वाला देखो CH डबल बॉन्ड CH CH3, ठीक है। और इसका जो नाम है वो है ब्यूट टू ईन, ठीक है, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ। तो जब आपको इस तरह एग्जामिनर का एक भी एलिमिनेशन करो और पूछे कि कितने प्रोडक्ट्स बनेंगे इसके, ठीक है, या कितने आइसोमर्स बनेंगे, तो आप जो है ना, और मेजोरिटी बच्चे टू लिख लोगे, तो बेटा टू नहीं बनेंगे, आप तीन बनेंगे। तीन कैसे बनेंगे, कि मेरे बेटा ये देखो सी डबल बॉन्ड सी है, ठीक है, ज्योमेट्रिक आइसोमर्स बनता है या नहीं बनता, बिल्कुल बनता है, तो इसमें अब दो बनेंगे सिस ब्यूट टू ईन और ट्रांस ब्यूट टू ईन, ठीक है। तो आपके पास तीन बन जाएंगे, एक ये और एक ये, ठीक है। सो यू हैव थ्री प्रोडक्ट्स इन टोटल, ठीक है। तो इस तरह आपने एलिमिनेशन को भी देखना है। अब जो है वो हम देखते हैं मैकेनिज्म को, ठीक है, थोड़ा सा ज़रा देखते हैं, जो कि बड़ा एक मेजर पार्ट है हैलोजन एल्केन्स का। तो नीचे आते हैं, मैकेनिज्म देखते हैं। तो देखिएगा, प्राइमरी हैलोजन एल्केन्स give SN2 mechanical, ठीक है। S का मतलब क्या होता है जी, substitution, substitution। N का मतलब क्या होता है जी, nucleophilic। और 2 का मतलब क्या होता है, टू मॉलिक्यूल्स इन्वॉल्व इन स्लो स्टेप, ठीक है। सो अब हम देखते हैं SN2 मैकेनिज्म को, ठीक है। बट देखिएगा, मैं आपको एक इक्वेशन लिख के बताता हूँ। आपके पास इक्वेशन है CH3 CH2 Cl plus OH negative, basically NaOH, ठीक है। और ये है आपके पास CH3 CH2 OH plus Cl negative NaCl, बनेगा आयन के इक्वेशन में सोडियम आयन है, स्पेक्टेटर आयन है, तो कैंसिल आउट हो जाएंगे, ठीक है। अब हम इसका मैकेनिज्म बनाते हैं, ठीक है। सबसे पहले क्या होगा जी, वो सब देखिएगा, बट एक ही एक्सप्लेन करूँगा फिलहाल, लेकिन मैंने कंप्लीट वीडियोस में
बोथ ऑफ एक्सप्लेन CH CH HCl। ठीक है, इसको हमने ओपन कर दिया। ये देखो यहाँ पे पार्शियल पॉजिटिव चार्ज आता है, यहाँ पे पार्शियल पॉजिटिव आता है, ये अपना इलेक्ट्रॉन इसको दे देगा। ये जो OH नेगेटिव है, ठीक है, ये ठीक है, तो इसकी जो हम जरा इसको स्मार्टली लिख रहे हैं, तो हम इस तरह लिख रहे हैं एच ओ नेगेटिव लोन पे, ये आके अटैक करेगा इस कार्बन पार्शियल पॉजिटिव पर, और जो आपके पास प्रोडक्ट बनेगा वो क्या होगा, मैं इधर बनाता हूँ, HCl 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 HCl। ठीक है, ये जो Cl है, जो अपना इलेक्ट्रॉन जिसने ले लिया है, ये यहाँ से टूटने वाला है, तो मैं डैश बॉन्ड बना देता हूँ, ठीक है, दिखाने के लिए कि ये टूट रहा है, ठीक है, और यहाँ से जो है वो नया बॉन्ड बना है जिसमें HO आके अटैक हो रहा है, ठीक है, और ओवरऑल चार्ज जो है वो नेगेटिव है। जब भी मैकेनिज्म बनाते हैं स्क्वायर ब्रैकेट के, बट चार्ज बनाना लाजमी है, अगर नहीं बनाएंगे तो मार्क्स नहीं मिलेंगे, मार्क्स कटेंगे, तो चार्ज बनाना लाजमी है। सो द नेक्स्ट स्टेप इज ये Cl यहाँ से हट जाएगा और OH अटैच हो जाएगा, ठीक है, ये CH OH यहाँ पे लगा देते हैं H, ठीक है। सो ये जो था ये SN2 मैकेनिज्म था, एंड इट वाज अ सिंगल स्टेप मिक्सचर मैकेनिज्म, ठीक है। इसकी जो रेट इक्वेशन हम लिखते हैं वो क्या होती है जी, रेट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू CH3 CH2 Cl एंड OH नेगेटिव। दो स्पीशीज है, एक ये स्पीशी है और एक ये दूसरी स्पीशी है, सो हेंस इसको हम इसलिए SN2 कहते हैं, और ये जो है ये सिंगल स्टेप मैकेनिज्म है, ठीक है। ये जो आपके पास बनी है ब्रैकेट वाली, ये एक ट्रांजिशन स्टेट है, ट्रांजिशन स्टेट है जो कि एक बहुत ही शॉर्ट इंटरवल ऑफ टाइम के लिए बनती है, नैनो सेकेंड्स के लिए, ठीक है, लेकिन इसको शो करना लाजमी है, एग्जाम की रिक्वायरमेंट है आपने शो करनी है, क्योंकि हो तो रहा है ना, चाहे वो नैनो सेकेंड के लिए हो या चाहे वो मेगा सेकंड के लिए हो, ठीक है, वो हो तो रहा है तो शो करना, ठीक है। तो ये जो था ये मैकेनिज्म था SN2 का, ठीक है, हम फिर आपको समझ आ गया होगा, अगर नहीं आया तो हैलोजन एल्केन के ऊपर मैंने वो दिया हुआ है, बबल आ रहा होगा, इसमें से आप जाके इसका कंप्लीट लेक्चर सुन सकते हैं डिटेल में। ये जो था ना SN2 मैकेनिज्म जो होता है वो प्राइमरी हैलोजन एल्केन देता है। अब हम देखते हैं कि जो टर्शरी हैलोजन एल्केन है वो कौन सा देता है, सो टर्शरी हैलोजन एल्केन्स गिव्स SN1 टाइप, रिएक्शन, ठीक है, इसमें जो वन है उसका मतलब क्या है, ओनली वन स्पीशी इज इन्वॉल्व इन स्लो स्टेप, ठीक है, ओनली वन स्पीशी इन्वॉल्व। अब इसको जो है वो हम देखते हैं, इसका रिएक्शन मैं आपको लिखता हूँ, ये जो है ना ये टू स्टेप प्रोसेस है, ठीक है, इट इज अ टू स्टेप प्रोसेस। ये देखिए आप, आपके पास है CH3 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 Cl, और मैंने प्लस OH नेगेटिव बनाया और CH3 CH3 CH3
OH बना दिया। ठीक है, अब हमें देखना है इसका मैकेनिज्म कि भाई इसका मैकेनिज्म क्या है। ठीक है, तो मैकेनिज्म देखो, अब इसका हम देखते हैं, तो मैं लिखता हूँ मैकेनिज्म। देखिए, अब CH3 है, सी है, CH3 है, CH3 है, और ये आपके पास Cl है। ठीक है, ये जो है ये पार्शियल नेगेटिव चार्ज है और ये पार्शियल पॉजिटिव, ये अपना इलेक्ट्रॉन दे देगा Cl को। इस टर्शरी हेलोजन एल्केन को अब हमें डिसॉल्व करना है, इसमें एक पोलर सॉल्वेंट में। ठीक है, और इससे हमारे पास क्या बनेगा, एक टर्शरी कार्बो कैटायन बन जाएगा। ठीक है, ये आपके पास टर्शरी कार्बो कैटायन बन गया, प्लस Cl नेगेटिव लोन पेयर। ठीक है, ये बहुत स्टेबल है। ठीक है, अब जबकि ये बहुत स्टेबल है, तो अब हम NaOH या OH नेगेटिव आयन ऐड कर देंगे इसमें। ठीक है, मोस्ट स्टूडेंट का क्वेश्चन होगा कि सर हमने पहले ही क्यों नहीं OH ऐड कर दिया। तो बेटा हम देखें, हमने इसलिए OH ऐड नहीं किया कि ये देखो कि भाई ये जो है आपके पास C पॉजिटिव है, इसके आसपास ये CH3, ये CH3, ये CH3, ये Cl बहुत बल्की ग्रुप्स प्रेजेंट है। ठीक है, जिसकी वजह से हम OH पेयर के ऊपर अटैक नहीं करवा सके, तो इसलिए हम इसको पहले पोलर सॉल्वेंट में डिजोल्व करते हैं, ताकि हमें इसको एक कार्बो कैटायन बनाए जो कि बहुत स्टेबल है, फिर हम इसको OH के साथ कर देते हैं। क्योंकि अब देखो ये CH3, ये CH3, ये CH3 थोड़े से एंगल 120 डिग्रीज का बन गया। ठीक है, एंगल खुल गया, इधर जो एंगल था वो ज्यादा से ज्यादा 90 डिग्री का होगा। ठीक है, तो वो एंगल अगर खुल गया तो उसके ऊपर अटैक करना आसान हो गया। ठीक है, तो अब हम देखते हैं, सी है, CH3 है पॉजिटिव, CH3 है और CH3 है, और यहाँ से आपका OH नेगेटिव है, लोन पेयर था ये, और यहाँ से आप बना दोगे CH3 C CH3 CH3 OH। ठीक है, और ये वाला जो स्टेप होगा ये बहुत ही फास्ट जल्दी हो जाएगा। ठीक है, इसमें जो ये SN1 टाइप मैकेनिज्म क्यों है, क्योंकि इसका जो स्लो स्टेप है, ये जो पोलर सॉल्वेंट वाला स्टेप है ये स्लो स्टेप है। ठीक है, और जो स्लो स्टेप होता है वो रेट डिटरमिनिंग स्टेप होता है। ठीक है, और इसके जो स्लो स्टेप में एक ही स्पीशी इन्वॉल्व है और वो इसका रिएक्टेंट है। ठीक है, तो इसकी जो रेट इक्वेशन होगी वो रेट इज डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू CH3 3 Cl। ठीक है, ये होगी। सो ये आपका SN1 टाइप का मैकेनिज्म था। ठीक है, तो ये आई एम श्योर आपको समझ आ गया होगा। यहाँ पे जो है वो आपका हेलोजन एल्केन कंप्लीट हो जाता है, अब जो है वो हम एल्कोहल्स को स्टार्ट करते हैं। ठीक है, एल्कोहल तो बहुत आसान रिएक्शन है, कोई इतने मुश्किल वगैरह रिएक्शन नहीं है, तो एल्कोहल्स को हम स्टार्ट करते हैं। इसमें जो एल्कोहल, एल्कोहल को हम जो है वो डायरेक्ट रिएक्शन स्टार्ट करते हैं, और बीच में ही आपको प्राइमरी अल्कोहल, सेकेंडरी अल्कोहल, टर्शरी अल्कोहल की एग्जांपल्स बताता रहूंगा। ठीक है, सबसे पहला जो रिएक्शन है हमारा, मैं यहाँ पे लिख देता हूँ रिएक्शंस, ताकि आपको पता हो कि हम रिएक्शन लिख रहे हैं। वैसे हमें करना है अल्कोहल में रिएक्शंस ही है। ठीक है, सबसे पहला रिएक्शन जो है आपके पास वो है ऑक्सीडेशन। सबसे पहले मोस्ट इम्पोर्टेंट रिएक्शन स्टार्ट करते हैं। ठीक है,
जो आपके पास ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स यूज हो रहे हैं वो कौन सी है? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स बेटा वो यूज होते हैं आपके एसिडिफाइड KMnO4, जिनका जो कलर चेंज होता है वो होता है पर्पल टू कलरलेस। दूसरा है एसिडिफाइड K2Cr2O7, विच गोज फ्रॉम ऑरेंज टू ग्रीन। ठीक है, ये कलर कलर आपको याद होने हैं, और अगर कलर चेंज हो रहा होगा तभी हम कहते हैं कि भी ऑक्सीडेशन भी हो रही है, अगर नहीं हो रहा तो नहीं। ठीक है, अब हम प्राइमरी अल्कोहल, सेकेंडरी अल्कोहल, टर्शरी अल्कोहल की एग्जाम्पल के साथ देखते हैं ऑक्सीडेशन। हिम्मत करना नहीं है, बहुत कम टाइम रह गया एग्जाम में, और अगर आप आज ही हिम्मत करते हैं तो इंशाल्लाह रिजल्ट वाले दिन आपको ये आज की मेहनत पे ऑफ जरूर करेगी। ठीक है, यू हैव विद यू प्राइमरी अल्कोहल, ठीक है, और इसकी जब आप ऑक्सीडेशन करते हो आपके पास क्या बनता था? एल्डिहाइड बनता था। ठीक है, और हीट अंटिल डिस्टिल। ठीक है, दोबारा अगर प्राइमरी अल्कोहल लेते हो तो उससे कीटोन भी बना सकते थे। क्या करके? सॉरी, कीटोन ही, कार्बोक्सिलिक एसिड बनाते हो। कैसे कैसे बनाते हैं? हीट अंडर रिफ्लक्स, हीट अंडर रिफ्लक्स। ठीक है, एग्जांपल देखते हैं। आपके पास है HCH+ एटॉमिक ऑक्सीजन। ऑक्सीडेशन के लिए हम एटॉमिक ऑक्सीजन शो करते हैं, और रिडक्शन के लिए हम एटॉमिक हाइड्रोजन शो करते हैं, याद रखिएगा। ठीक है, एरो से शो करो, और यहाँ पे आप HCH डबल बॉन्ड O+ H2O। ठीक है, कंडीशन क्या आएगी? एच पॉजिटिव Cr2O7 2 नेगेटिव, हीट अंडर डिस्टिल। ठीक है, एल्कीन्स की ऑक्सीडेशन में हमने क्या कहा था कि हम प्रेफर करेंगे KMnO4 को, लेकिन अल्कोहल्स की ऑक्सीडेशन में हम प्रेफर करेंगे K2Cr2O7 को। ठीक है, अब इसकी करा दो है कार्बोक्सिलिक एसिड बनाते हैं अब। ठीक है, HCHCHCHOH+2O पहले ही बैलेंस कर दूं, और ये CH3 CH2 3 CO OH+H2O, और ये आपके पास हीट, ये आपके पास एसिडिफाइड Cr2O7 2 नेगेटिव, हीट अंडर रिफ्लक्स करना है। ठीक है, ये आपके पास जो था वो ये देख सकते हो कि अल्फा कार्बन के साथ दो हाइड्रोजन और एक एल्काइल ग्रुप अटैच्ड है, और बाकी OH है, तो ये प्राइमरी अल्कोहल है। ठीक है, अब हम देखते हैं सेकेंडरी अल्कोहल को। सेकेंडरी
सेकेंडरी अल्कोहल में क्या होता है? तो सेकेंडरी अल्कोहल की अगर ऑक्सीडेशन करनी है तो ये आप सेकेंडरी अल्कोहल लोगे और आपने उससे क्या बनाना है, कीटोन बनाना है। और कंडीशन क्या होगी, हीट अंडर रिफ्लक्स, ठीक है, इसकी कोई डिस्टेड विस्टेड नहीं है, सीधा हीट अंडर रिफ्लक्स करोगे और कीटोन बना दोगे, ठीक है। एग्जांपल देखो आप, ये आपके पास सेकेंडरी अल्कोहल CH3 के फंक्शनल ग्रुप का जो अल्फा कार्बन है उसके साथ दो अल्काइल ग्रुप और एक हाइड्रोजन अटैच, तो सेकेंडरी अल्कोहल कहती है, प्लस ऑक्सीडेशन करती है और आप जो वो CH3 CO CH3 + H2 कर लेते हो, और यहाँ पे आप एच पॉजिटिव प्लस CR2O2 नेगेटिव करते हो, और यह आप यहाँ पे हीट अंडर रिफ्लक्स, ठीक है। तो ये सेकेंडरी अल्कोहल के टर्शरी अल्कोहल की जो ऑक्सीडेशन है डज नॉट अंडरगो ऑक्सीडेशन, नो रिएक्शन, ठीक है, टर्शरी अल्कोहल ऑक्सीडेशन नहीं करता, ठीक है। क्यों नहीं करता? क्योंकि बेटा जो टर्शरी अल्कोहल होता है उसके पास कोई अल्फा हाइड्रोजन नहीं होता, ठीक है, अल्फा कार्बन के साथ हाइड्रोजन नहीं अटैच होता कि वो वहाँ पे OH या वो वहाँ पे रिमूव हो या कोई और फंक्शनल ग्रुप वहाँ पे बन जाए, ठीक है। क्योंकि एक जो फंक्शनल ग्रुप का कार्बन होता है उसके साथ तीन अल्काइल ग्रुप्स अटैच होती है, ठीक है, तो इसलिए वो रिएक्शन नहीं करता। तो ये जो था ये मोस्ट इम्पोर्टेंट रिएक्शन ऑफ दी अल्कोहल्स का था जी, ऑक्सीडेशन, ठीक है। अब दूसरे रिएक्शन की तरफ आते हैं, और तो दूसरा रिएक्शन है विद सोडियम मेटल विद Na मेटल, ठीक है। ये जो है ये क्या होता है जी, CH3 CH2 OH है प्लस Na और CH3 CH2 ONa प्लस हाफ H2, इसका जो नाम है वो क्या होगा जी, सोडियम इथॉक्साइड, ठीक है। ये जो रिएक्शन है, रिएक्शन टाइप कौन सी है, रिडॉक्स रिएक्शन, ठीक है, और इट इज लेस विगरेस देन द रिएक्शन ऑफ सोडियम विद वाटर ऑफ कोर्स, ठीक है। तो ये दो रिएक्शन है। इसके अलावा अगला जो रिएक्शन है वो है एलिमिनेशन रिएक्शन। ये जो रिएक्शन है ये NaOH या Na2CO3 के साथ नो रिएक्शन, ठीक है, इन दोनों के साथ रिएक्शन नहीं होगा, सिर्फ सोडियम के साथ अल्कोहल रिएक्ट करेगा। नंबर थ्री इज एलिमिनेशन रिएक्शन, ठीक है, इट इज द रिमूवल ऑफ वाटर, ठीक है। तो बेसिकली ये CCOH और ये आपके पास H2O + CC बन जाएगा, ठीक है। दो कंडीशन है इसकी, पहली कंडीशन ये है कि कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 एट 170 डिग्री सेल्सियस, ठीक है, कॉन्सेंट्रेटेड है होगा। दूसरी कंडीशन ये है Al2O3, ठीक है, जो अल्कोहल वेपर्स है दे आर पास ओवर हॉट पोरस सिरेमिक सरफेस, ठीक है, और Al2O3 कैन ऑल्सो बी यूज एज अ कैटलिस्ट
एग्जाम्पल पर बात, तो एग्जाम्पल जब कराऊंगा तो ये वाली इक्वेशन सिर्फ समझाने के लिए मैंने लिखी है, इसको रिमूव करके एग्जाम्पल देखो। CH3 CH OH CH3 CH3 ठीक है, और इसको जो है वो आप Al2O3 और हीट से रिएक्शन करते हो, और CH3 CH डबल बॉन्ड CH2 प्लस H2O हो जाएगा। ठीक है, तो ये जो है ये आपका एलिमिनेशन रिएक्शन भी यहाँ पे हो गया। ठीक है, इसके अलावा इसका जो एक और रिएक्शन है, चलो तो मैं कार्बोक्सिलिक एसिड भी करवा दूंगा। ठीक है, एस्टरीफिकेशन, हाँ जी वो कार्बोक्सिलिक एसिड भी कर लेंगे साथ ही, वैसे अगला ही चैप्टर है। इसके अलावा जो एल्कोहल्स का रिएक्शन था वो न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन था, जो रिएक्शन से PCl5 PCl3 SOCl2 के साथ, जो मैंने आपको हेलोजन एल्केन्स में ही करवा दिए थे। ठीक है, वो मैं आपको दिखा दूं, मैं दिखा देता हूँ दोबारा आपको, ताकि आपको याद आ जाए कि भाई वो ये वाले रिएक्शन। ठीक है, पहले एल्कोहल का रिएक्शन HCl के साथ हेलोजन एल्केन बन जाएगा, PCl3 के साथ, PCl5 के साथ, SOCl2 के साथ। इन चारों रिएक्शंस को न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शंस का नाम देते हैं, और इन चारों में सिर्फ एक है जिसमें हीट करना है, और वो PCl3 के साथ का है। ठीक है, तो अगर कोई फॉर एग्जांपल रिएक्शन मांगता है एग्जामिनर के, भाई कौन से हेलोजन एल्केन बनाने इक्वेशन लिखें, तो सबसे आसान है PCl3 वाली। ठीक है, सारी आसान है लेकिन PCl3 वाली लिख दो, और उसमें याद रखो कि अगर कंडीशन मांग ले तो हीट, सिर्फ हीट, ठीक है और कुछ नहीं। ठीक है, सो ये न्यूक्लियोफिलिक सब्स्टिट्यूशन रिएक्शन भी एल्कोहल्स के रिएक्शन हैं। ठीक है, अब जो है वो हम अगले उस पे आते हैं, तो हम कार्बोक्सिलिक एसिड्स को देखते हैं। ठीक है, और कार्बोक्सिलिक एसिड में हम एस्टरीफिकेशन भी कर लेंगे। कार्बोक्सिलिक एसिड्स, कार्बोक्सिलिक एसिड्स के जो रिएक्शन है देखिएगा आप, सबसे पहले जो है वो हम करने वाले हैं एस्टरीफिकेशन। ठीक है, एस्टरीफिकेशन में क्या होता है भाई, एस्टरीफिकेशन में होता ही है कि कार्बोक्सिलिक एसिड जो है कार्बोक्सिलिक एसिड प्लस एल्कोहल रिएक्ट करती हैं इन एन इनवर्सिबल इरिवर्सिबल रिएक्शन, और एस्टर बनाते हैं प्लस वाटर बनाते हैं। कंडीशन क्या होती है, कॉन्सेंट्रेटेड H2SO4 एंड हीट। ठीक है, एग्जांपल लेते हैं कि CH3 C डबल बॉन्ड O OH प्लस HO CH2 CH3 और CH3 बनेगा क्या, कार्बोक्सिलिक एसिड में से OH और अल्कोहल में से H रिमूव। ठीक है, इसकी जो है ना वो रीजन ये है कि इस तरह क्यों होता है, इस तरह इसलिए होता है कि मेजोरिटी स्टूडेंट्स ये गलत करती हैं और अल्कोहल से OH रिमूव कर देते हैं, हालांकि ऐसी कोई काम आपने नहीं करना, कार्बोक्सिलिक एसिड में से OH रिमूव करना और एल्कोहल से H रिमूव करना। फाइनल प्रोडक्ट दोनों एक ही बनेंगे, लेकिन
टेक्निकली गलत है ना, ठीक है, बॉम्बर का भी पता नहीं है कि वो गलत कर दे, ठीक है। सो कोशिश करें कि एग्जामिनर को कोई गलती का चांस ही नहीं, ठीक है। तो प्रोडक्ट बनेगा CH3 C डबल बॉन्ड O, O CH2 CH3। नेमिंग में बताया था कि जी नेमिंग कैसे होगी, O और CH2 वो जो बॉन्ड है वहां से नेमिंग होगी, वहां से ब्रेक करो। इस जो एल्कोहल वाला पार्ट था वो एल्काइल है, ठीक है, इन दिस केस इट इज इथाइल, और ये जो है वो इथेनोएट है, ठीक है। तो ये साइड, अब जो है ना वो हमारे पास एक चीज आती है जो पूछ भी चुका है एक दफा एग्जामिनर, वो है जी साइक्लिक एस्टर्स। साइक्लिक एस्टर्स की नेमिंग या आइसोमर्स नहीं है, लेकिन बनाने को वो पूछ सकते हैं, तो वो देख लेते हैं। वी हैव अ कंपाउंड जिसमें सी डबल बॉन्ड ओ ओ एच भी है और ओ एच भी है, ठीक है, वो कौन सा कंपाउंड है जी ऐसा। और ये देखिएगा एच ओ सी डबल बॉन्ड ओ CH2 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 OH, और रिवर्सिबल रिएक्ट करेगा और आपके पास बनेगा जी ये जो है ना ये एक सर्कल में बाइंड हो जाएंगे, ठीक है। और जो आपके पास सर्कल बनेगा वो कौन सा है जी, वो इस तरह होगा जी CH2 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 सी डबल बॉन्ड ओ ये जी CH2 O ये सी, ठीक है, प्लस H2O बन जाएगा। तो ये जो है इस आप इसको देख सकते हैं, ठीक है। अब जो है वो हम आगे आते हैं ये एस्टरीफिकेशन था, ठीक है, एस्टरीफिकेशन में आगे आती है तो हमारे पास एक और चीज आती है जी हाइड्रोलिसिस ऑफ एस्टर्स, ठीक है, हाइड्रोलिसिस ऑफ एस्टर्स। हाइड्रोलिसिस दो किस्म की होती है भाई, कौन कौन सी, एक होती है एसिडिक और दूसरी होती है बेसिक। एसिडिक में क्या होता है जी, ये मैं भी लिखता हूँ कार्बोक्सिलिक एसिड, कार्बोक्सिलिक एसिड प्लस एल्कोहल प्रोड्यूस होता है, ताकि खुला हो के लिख, ठीक है। मिसाल के तौर पे मैं कहता हूँ बेसिक में बताऊंगा क्या बनेगा, टेंशन ना लें, पहले एसिड निकाल लें फिर बेसिक निकालेंगे। कि हमारे पास है CH3 सी डबल बॉन्ड ओ ओ CH3, यहाँ पे आप लो HO H। बॉन्ड जो आपने तोड़ना है ना वो कहाँ से तोड़ना है, आपने ये यहां से तोड़ना है, ओके, जी यहां से बॉन्ड तोड़ेगा, ठीक है। और आपके पास जो प्रोडक्ट बनेगा वो होगा CH3 सी डबल बॉन्ड ओ ओ एच प्लस CH3 ओ एच। एसिडिक हाइड्रोलिसिस में बिल्कुल एस्टर के जो रिएक्टेंट्स है ना वो बन जाएंगे। बेसिक हाइड्रोलिसिस में क्या होगा भाई, बेसिक हाइड्रोलिसिस में ये होगा कि आपके पास क्या बनेगा, सॉल्ट प्लस अल्कोहल बनेगा, ठीक है। यानी कि फॉर एग्जांपल CH3 सी डबल बॉन्ड ओ ओ CH3 प्लस NaOH। प्रोडक्ट्स क्या होंगे जी, CH3
टी डबल बॉन्ड ओ ओ एन ए प्लस सी एच थ्री ओ एच। ठीक है, तो ये जो है ना वो इसके प्रोडक्ट्स होंगे, समझ आ गई। अब जो है कार्बोक्सिलिक एसिड का आखिरी रिएक्शन है रिडक्शन ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड। ठीक है, तो ये नंबर टू रिएक्शन है इसका। ठीक है, नंबर टू है। हाँ नंबर टू है। ठीक है, हाँ नंबर थ्री है जी रिडक्शन ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड। ठीक है, इसमें ये होता है कि हमने रिड्यूसिंग एजेंट देखने हैं कि जी कौन कौन से प्रेजेंट है। सो रिड्यूसिंग एजेंट सबसे पहला जो है वो है एल आई एल एच फोर। ठीक है, और अब एल आई एल एच फोर काफी रिएक्टिव है, सो आप उसको इसी तरह ऐड नहीं कर सकते। ठीक है, सो हम उसको ऐड करेंगे इन ड्राई ईथर। ठीक है, और जो दूसरा रिड्यूसिंग एजेंट है वो है एन ए डी एच फोर एक्वस फॉर्म में। दोनों जो है वो रिड्यूसिंग एजेंट्स हैं। एक पॉइंट जो है ना वो यहाँ पे नोट कर ले, नोट के ओनली एल आई एल एच फोर कैन रिड्यूस द कार्बोक्सिलिक एसिड। एन टू प्राइमरी एल्कोहल डॉट एल्कोहल। ठीक है, सिर्फ एल आई एल एच फोर एन ए बी एच फोर यहाँ पे आपने यूज नहीं करना। ठीक है, रिडक्शन में। ठीक है, सो अब इसकी एग्जांपल देख लेते हैं जरा, फिर हमारा ये भी खत्म हो गया कार्बोक्सिलिक एसिड का भी। तो एग्जांपल देखिएगा, मैं एग्जांपल लेता हूँ। मेरे पास है जी यहाँ पे सी एच थ्री सी डबल बॉन्ड ओ ओ एच प्लस एटॉमिक हाइड्रोजन। रिड्यूसिंग एजेंट में एटॉमिक हाइड्रोजन लेते हैं। ठीक है, ये और यहाँ पे आपका सी एच थ्री सी एच टू और ओ एच प्लस एच टू ओ बन जाएगा, और ये जो है ये प्राइमरी एल्कोहल है आपके पास। ठीक है, और इसमें आपने ऐड क्या किया था जी एल आई ए एल एच फोर इन ड्राई इथर, और ये रूम टेम्परेचर पे रिएक्शन हो जाएगा। ठीक है, दूसरा रिएक्शन जो है ना वो आप इसका रिडक्शन ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड का एक और भी है। अच्छा, ये रिडक्शन ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड मैंने करवा दी, इसी तरह अगर इसको कीटोन में गए तो सेकेंडरी अल्कोहल बना लोगे। ठीक है, तो इसी तरह जो है ना वो आपने बना लेनी। लेकिन ये एक और रिएक्शन एल आई एल एच फोर की एग्जाम्पल मैं दे दूँ, तो उसमें ये होता है कि आपके पास अमाइड है, रिडक्शन होगी और आपके पास अमाइन बन जाएगा। ठीक है, तो एग्जांपल देखो, एक कौन सी है सी एच थ्री सी डबल बॉन्ड ओ एन एच और सी एच थ्री सी एच टू एन एच टू प्लस एच टू ओ वन है। ठीक है, और
इसकी भी जो कंडीशन है वो Li(LH)4 है, ठीक है। सो ये जो थी ये कार्बोक्सिलिक एसिड के रिएक्शन से, एंड आपको ये समझ आ गए होंगे यहाँ पे जो है वो कार्बोक्सिलिक एसिड खत्म हो गया, ठीक है। इससे आगे कार्बोक्सिलिक एसिड्स नहीं, ए एस के लिए नहीं, ठीक है। अब जो है वो हम जो देखेंगे जो होगा कार्बोनाइल कंपाउंड्स, ठीक है। अच्छा जी, अब जो है वो हम देखते हैं कार्बोनाइल कंपाउंड्स को, ठीक है। आखिरी चैप्टर है, बस थोड़ी सी और हिम्मत करने। कार्बोनाइल कंपाउंड्स, कार्बोनाइल कंपाउंड जब मैं पढ़ा रहा था तब मैंने बताया था कि जी कार्बोनाइल कंपाउंड जब आएंगे तो इनका क्या मतलब होगा कि आपके पास सी डबल बॉन्ड ओ है और ये दो होती हैं, ठीक है। एक एल्डिहाइड्स होते हैं और दूसरे जो होती है वो कीटोन होती है, ठीक है। सबसे पहले जो है हम इसके रिएक्शंस देखेंगे, तो सबसे पहले जो है आपका फर्स्ट रिएक्शन होगा वो होगा रिडक्शन रिडक्शन ऑफ एल्डिहाइड एंड कीटोन, ठीक है। रिडक्शन करनी है आप, तो रिडक्शन ऑफ एल्डिहाइड और कीटोन में क्या होगा जी? अब होगा ये कि देखिए जो आपने पहले देखे थे ऑक्सीडाइजिंग एजेंट्स, अब आप देखोगे रिड्यूसिंग एजेंट्स, ठीक है। तो रिड्यूसिंग एजेंट्स में क्या होगा जी? दो रिड्यूसिंग एजेंट्स हैं, Li(AlH4) इन ड्राई ईथर, कभी पीछे भी लिखे हैं ऐसे, और NaBH4 इन एक्वस फॉर्म, ठीक है। एग्जाम्पल देखो आप, आपके पास है जी CH3, सी डबल बॉन्ड ओ, एच प्लस 2 मोल्स ऑफ एटॉमिक हाइड्रोजन, और आपके पास बनेगा CH3 सी ओ एच एच और एच, प्राइमरी अल्कोहल आपने यहाँ पे बना दिया, ठीक है। और इसकी जो कंडीशन होगी वो क्या होगी जी? Na(BH4), ठीक है। दूसरी एग्जांपल लें, जब मैं कीटोन की रिडक्शन करूँगी, CH3 सी डबल बॉन्ड ओ CH3 प्लस 2 मोल्स ऑफ एटॉमिक हाइड्रोजन और CH3 COH H CH3, ठीक है। और ये आपके पास क्या बन गया? सेकेंडरी अल्कोहल बन गया, ठीक है। तो ये जो था ये आपका रिडक्शन था, ठीक है। दूसरी चीज जो है ना वो अब हमारे पास क्या आती है जी? मैकेनिज्म आती है, ठीक है। जो दूसरी चीज हम करने वाले हैं वो मैकेनिज्म है एडिशन। किस चीज का मैकेनिज्म है जी? एडिशन ऑफ HCN इन कार्बोनाइल कंपाउंड्स, ठीक है। अब इसमें क्या होगा जी? इसमें देखो ये होना है कि ये आपके पास CH3 सी डबल बॉन्ड ओ CH3 कीटोन है, और इसको हमने HCN जो है वो इसमें हमने ऐड किया, और आपके पास CH3 COH CN CH3 ये बन गया, ठीक है। ठीक हो गया जी। अब इसका तरीका क्या है? देखो जो HCN है ना, वो आपने कहा था कि इनऑर्गेनिक और बड़ा नाइट्राइल भी जब हमने देखा था तो हमने क्या कहा था कि जो HCN है वो क्या है जी? वो वायद नाइट्राइल है जो इनऑर्गेनिक है, ठीक है, और हाइड्रोजन साइनाइड, ठीक है। वो इधर अब काम आ रहा है, ठीक है। अब इसमें ये होना है कि जो HCN है ये बहुत टॉक्सिक भी है, बहुत डेंजरस है। इसको हम ये करते हैं कि इसमें हम ऐड करेंगे NaCN प्लस H2SO4, ठीक है, और तब जाके हम जो है ना वो HCN प्रोड्यूस करेंगे। जैसे हमने क्या प्रोड्यूस किया था पीछे? हमने HCl प्रोड्यूस किया था अल्कोहल वाले रिएक्शन में, NaCl प्लस H2SO4 डाल के, ठीक है। हाँ, हमने NaCl और H2SO4 डाल के HCl प्रोड्यूस किया था प्रिपरेशन का, पहले जो मैं, ठीक है।
तो ये जो एच सी एन है ये इन सीटू है, ठीक है, ये भी इन सीटू है, ये हमें अंदर ही प्रोड्यूस करना है, क्योंकि इसी इतना डाल देंगे तो ये बहुत डेंजर हो जाएगा, ठीक है। तो आप एग्जाम में जो है वो एच सी एन भी लिख सकते हैं और एन ए सी एन प्लस एच टू एस ओ फोर भी लिख सकता है, ठीक है। अब इसका जो है वो मैकेनिज्म देखते हैं, जो आखिरी मैकेनिज्म है हमारे ऑर्गेनिक का, ए एस की ऑर्गेनिक का आखिरी मैकेनिज्म है। तो जो मैकेनिज्म देखते हैं, हाँ देखिएगा आप गौर से, आपके पास है जी सी एच थ्री, सी डबल बॉन्ड ओ सी एच थ्री, ये जो सी एन है नेगेटिव है जी पार्शियल, ये और ये जो है ना ये कहाँ से आया है, फ्रॉम एन ए सी एन, ठीक है, ये फ्रॉम एन ए सी एन से आया है, ठीक है, ये जो सी एन है, ठीक है। अब क्या होगा जी कि ये ओ पार्शियल नेगेटिव होगा, ये पार्शियल पॉजिटिव होगा, ये अपने पाई बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन ऑक्सीजन को देगा और ये लोन पेयर इस कार्बन के ऊपर पॉजिटिव के ऊपर अटैक करवाएगा, ठीक है। फिर जो नेक्स्ट स्टेप होगा आपके पास वो क्या होगा जी, सी एच थ्री सी ओ, यहाँ पे सी एन आ जाएगा, ठीक है, यहाँ पे सी एच थ्री, ठीक है, और ये ओ के ऊपर नेगेटिव है और यहाँ पे इसके ऊपर लोन पेयर है, ठीक है। अब होगा ये कि ये जो आपके पास एच सी एन था यहाँ पे, ठीक है, ये देखो ये जो एच सी एन है ना, इसको भी कहीं काम लगाना है ना, तो इसको क्या होगा जी, ये कहाँ पे काम लगेगा, ये एच है ये सी एन है, ठीक है, ये पार्शियल नेगेटिव होगा, ये पार्शियल पॉजिटिव होगा, ये अपना इलेक्ट्रॉन इसको देगा और ये जो लोन पेयर है आपके पास ये आके अटैक करेगा इस एच के पार्शियल पॉजिटिव के ऊपर, ठीक है, और जो आपके पास प्रोडक्ट बनेगा वो सी एच थ्री सी ओ एच बन जाएगा, सी एन बन जाएगा और सी एच थ्री बन जाएगा और साथ आपके पास प्लस सी एन नेगेटिव बन जाएगा, ठीक है। सो हम ये कह सकते हैं कि ये जो सी एन नेगेटिव है, ये जो सी एन नेगेटिव है, ठीक है, इट इज अ कैटलिस्ट, ठीक है, वाई, बिकॉज इट इज रीजनरेटेड, ठीक है, क्योंकि ये जो है ना ये रीजनरेट हुआ है, सो इसको हम कहते हैं कि ये एक कैटलिस्ट है, ठीक है। सो मैं यहाँ से बता हटा देता हूँ ताकि मैकेनिज्म खराब ना हो, ठीक है। सो सी एन नेगेटिव इज एन कैटलिस्ट और ये जो रिएक्शन है ये कौन सा है जी, न्यूक्लियोफिलिक एडिशन रिएक्शन, ठीक है। अगर कोई पेपर में इस तरह क्वेश्चन आ जाता है ना कि आपको रिएक्शन टाइप नहीं पता चल रही या रिएक्शन का नेम पता नहीं चल रहा, सो आपने ये करना है कि आपने चुप करके जो है ना वो पहले स्टेप को देखना है, ठीक है, क्योंकि जो रिएक्शन होता है ना वो अपने पहले स्टेप से पहचाना जाता है। ये न्यूक्लियोफिलिक है, क्यों, क्योंकि ये सी एन नेगेटिव है, तो ये नेगेटिव है तो न्यूक्लियोफिलिक नेगेटिव, और ये एडिशन है कि ये आप देख सकते हैं कि यहाँ पे ये एड हुआ सी एन पहले नहीं था, ठीक है, ठीक हो गया। अच्छा अब जो है वो यहाँ पे हमारा फार्मूलाइल कंपाउंड भी बेसिक तो खत्म हो गया, लेकिन हमारी थोड़ी सी आगे और बातें रहती हैं, रिएक्शन खत्म हो गया, अब हमारे रहते हैं आइडेंटिफिकेशन टेस्ट, ठीक है। देखो जो कार्बोनाइल कंपाउंड है वो कौन सा आइडेंटिफिकेशन टेस्ट देते हैं, कार्बोनाइल कंपाउंड गिव पॉजिटिव टेस्ट, पॉजिटिव टेस्ट विद टू फोर डी एन ई एच एंड गिव अ डीप ऑरेंज प्रेसिपिटेट, डीप ऑरेंज प्रेसिपिटेट बनता है, ठीक है। अब देखना आइडेंटिफिकेशन टेस्ट बिटवीन एल्डिहाइड्स एंड कीटोन्स, ठीक है, यहाँ पे देखो एल्डिहाइड्स give positive test with Tollens reagent, ठीक है, Tollens reagent and Fehling solution, and ketone does not,
कीटोन किसी के साथ भी दोनों के साथ टेस्ट नहीं देता, कीटोन डज नॉट। ठीक है, सबसे पहले हम आते हैं टॉलेंस रिएजेंट के ऊपर। ठीक है जी, देखिएगा कि ये आपके पास है टॉलेंस रिएजेंट। इसमें क्या होगा जी, इसमें बेसिकली ये होता है अमोनिकल अमोनिकल सिल्वर नाइट्रेट क्रिएट सॉल्यूशन, जो बेसिक होती है, इट ऑक्सीडाइजेस एल्डिहाइड इनटू सॉल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड, सॉल्ट ऑफ कार्बोक्सिलिक एसिड। ठीक है, और ऑब्जर्वेशन इसकी क्या होती है जी, अ सिल्वर मिरर इज फॉर्म्ड। ठीक है, सिल्वर मिरर से मुझे कि ये टेस्ट ट्यूब है तो इसके ऊपर यहाँ पे एक सिल्वर का मिरर सा बन जाता है। ठीक है, तो वो आपको बड़ा क्लियरली नजर भी आता है। ठीक है, एग्जांपल देखते हैं। फॉर एग्जांपल ये देखो आपके पास है जी CH3 C डबल बॉन्ड OH, इसमें आपने डाला टॉलेंस रिएजेंट और CH3 C डबल बॉन्ड O नेगेटिव निकलेगा, और ये इसके ऊपर जो आपकी होने वाली है कंडीशन वो है टॉलेंस रिएजेंट और वार्म करना है आपने। ठीक है, अब ये जो कलर चेंज आ रहा है आपके पास, ये किस वजह से आ रहा है जी? जो कलर चेंज है ना, ये आपका सिल्वर की वजह से आ रहा है, क्योंकि सिल्वर मिरर प्रोड्यूस हो रहा है ना। तो Ag पॉजिटिव इलेक्ट्रॉन गेन करेगा, इसीलिए एल्डिहाइड के पास नेगेटिव आया और ये Ag बन गया, जो फिर आपको फर्दर सिल्वर मिरर बनाता है, क्योंकि ये जो है ये टेस्ट ट्यूब के ऊपर डिपॉजिट होता है। ठीक है, अब जो है वो दूसरा देखते हैं जी, फेलिंग सोल्यूशन। कि फेलिंग में क्या होता है, फेलिंग सोल्यूशन, बस ये फेलिंग सोल्यूशन है, इसके बाद आयोडोफॉर्म है और फिर बस खत्म हो जाएगा। ठीक है, हिम्मत करनी कोई चीज हो। फेलिंग सोल्यूशन में देर इज CO2 कॉपर मेटल होता है एंड ब्लू सोल्यूशन, जो ब्लू सोल्यूशन होती है इट गोज टू रेड ऑरेंज प्रेसिपिटेट। ठीक है, अगर फेलिंग पॉजिटिव रिजल्ट देता है तो रेड ऑरेंज प्रेसिपिटेट बनेगी। मतलब ये कि होता ये है कि ये आपके पास है जी CO2 पॉजिटिव प्लस वन इलेक्ट्रॉन, और ये जो है वो CU प्लस वन, और ये जो है ये रेड ऑरेंज प्रेसिपिटेट बनाएगी। ठीक है, एग्जांपल देखो, एग्जांपल किस तरह होती है जी, CH3 E डबल बॉन्ड OH, और यहाँ पे CH3 CO O नेगेटिव। ठीक है, और कंडीशन जी क्या होती है जी, यहाँ पे आपने लिखना है फेलिंग सोल्यूशन SOLN डॉट लिख देता हूँ, और बस कोई हीट वार्म शॉम नहीं करना। ठीक है, सो ये जो है ये टॉलरेंस और फेलिंग सोल्यूशन की बातें थी। अब जो है वो हम आगे आते हैं और आयोडोफॉर्म को देखते हैं। ठीक है, ये भी एक आइडेंटिफिकेशन टेस्ट है, बहुत मजे का, तो ये भी अक्सर आ जाता है। अब बात करते हैं जी आयोडोफॉर्म रिएक्शन। ठीक है, अब आयोडोफॉर्म रिएक्शन में क्या होता है जी, आयोडोफॉर्म रिएक्शन में ये होता है कि दो एल्डिहाइड एंड कीटोन्स Those aldehydes and ketones which have क्या चीज CH3 C डबल बॉन्ड O ग्रुप gives आयोडोफॉर्म। ठीक है, आयोडोफॉर्म रिएक्शन यानी कि कौन से कंपाउंड्स देंगे। फॉर एग्जांपल देखो, फॉर एग्जांपल
ये है आपके पास एच सी डबल बॉन्ड ओ एच, ये रिएक्शन नहीं देगा, लेकिन सी एच थ्री सी डबल बॉन्ड ओ एच ये रिएक्शन देगा। सी एच थ्री सी एच टू सी डबल बॉन्ड ओ एच ये रिएक्शन नहीं देगा, ठीक है। यानी कि मतलब ये है कि ओनली एल्डिहाइड, ओनली एथेनॉल गिव्स आयोडोफॉर्म, ठीक है, बाकी देगा ही नहीं, क्योंकि उसमें ये वाली कंडीशन पूरी नहीं हो रही, ठीक है। अब एग्जांपल देखते हैं जी, कि अगर फॉर एग्जांपल आपके पास कंपाउंड है CH3 कीटोन, देखो अगर CH3 डबल बॉन्ड ओ CH2 CH3, सो ये रिएक्शन देगा, क्योंकि ये वाली जो कंडीशन है सी डबल बॉन्ड ओ CH3 वाली, ये पूरी हो रही है। लेकिन अगर CH3 CH2 सी डबल बॉन्ड ओ CH2 CH3 कर दोगे, तो ये कंडीशन पूरी नहीं हो रही, ठीक है, तो ये नहीं देगा। अब जो है वो रिएक्शन की तरफ आते हैं, बहुत एग्जाम्पल्स होगी। सबसे पहली बात जो है वो हम करते हैं जी रिएजेंट की, ठीक है। सो रिएजेंट में क्या होता है कि आपके पास जो है वो I2+NaOH है, या हम वो एग्जामिनर अक्सर लिख देता है एक्वस एल्कलाइन आयोडीन, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल देखो अब क्या होता है कि आपके पास है CH3 है, सी डबल बॉन्ड ओ CH2 CH3 प्लस 3 I2 लिख देते, मैं पहले बैलेंस करके लिख रहा हूँ, ठीक है, प्लस 3 NaOH, और आपके पास जो कंपाउंड बनेगा वो क्या बनेगा, I C डबल बॉन्ड ओ CH2 CH3 प्लस 3 NaI प्लस 3 H2O, ठीक है। अब ये जो आपके पास कंपाउंड है, अभी पूरा रिएक्शन नहीं हुआ, ये जो कंपाउंड है अभी यहाँ पे दोबारा देखेंगे CI CI CI, और ये जो है ये सी डबल बॉन्ड ओ CH2 CH3 दोबारा NaOH के साथ रिएक्शन करेगा, और ये आपके पास क्या बनाएगा, ये जो है ना आई नेगेटिव, इसके ऊपर पार्शियल नेगेटिव चार्ज, इसके ऊपर पार्शियल नेगेटिव, इसके ऊपर पार्शियल नेगेटिव, और ये यहाँ से बॉन्ड टूट जाएगा ऐसे रिजल्ट, ठीक है। और आपके पास CHI3 बनेगा, ठीक है, प्लस आपके पास क्या बनेगा CH3 सॉल्ट बन जाएगा, CH2COONA बन जाएगा, ठीक है। और ये जो आपके पास CHI3 बनता है, ये जो है ये बनाता है येलो प्रेसिपिटेट, ठीक है। सो इसका बेसिकली अपने जो वो रिएक्शन देखिएगा, ये तो आपके दो स्टेप्स थे, ठीक है, जिसमें निकला है, लेकिन फाइनल इक्वेशन जो है वो क्या होगी, वो होगी आप लाइन बनाता हूँ, स्ट्रेट लाइन बनाना, और जो आपके पास फाइनल इक्वेशन होगी वो होगी CH3 सी डबल बॉन्ड ओ CH2 CH3 प्लस 3 I2 प्लस 4 NaOH, 3 ऊपर 1 नीचे, फिर CHI3 प्लस CH3 CH2COONA प्लस 3 NaI प्लस 3 H2O, ठीक है। ये जो येलो प्रेसिपिटेट बना है इसको हम कहते हैं येलो प्रेसिपिटेट बनाता है, इसको हम कहते हैं आयोडो फॉर्म, या इसको हम कहते हैं ट्राई
हाइड्रो मीथेन, ठीक है। ये जो है ये वो इम्पोर्टेंट कंपाउंड है इस टेस्ट में, CH3। ये याद रखिएगा कि जब इस तरह का क्वेश्चन आ जाए तो बॉन्ड आपने कहाँ से तोड़ना है जी, ये वाला बॉन्ड यहाँ से तोड़ के बाकी का सॉल्ट बना दो, CH3 बना दो, और बाकी इक्वेशन जहाँ से बैलेंस हो रही है वो बैलेंस कर दो, ठीक है। अब जो है वो एक दो आखिरी बातें जो है वो लिख लो, एक दो इम्पोर्टेंट बातें लिखे हैं वो आप लिख लें, ठीक है। वो ये है कि सबसे पहले जो है वो ये है कि इन प्राइमरी अल्कोहल ओनली एथेनॉल गिव्स आयोडोफॉर्म, और दूसरी ये है कि इन सेकेंडरी अल्कोहल ओनली दोस विच हैव CH3 CHOH गिव आयोडोफॉर्म, ठीक है। तो वो सेकेंडरी अल्कोहल के फिर आप डिफरेंट स्ट्रक्चर्स वगैरह बना के देख लेंगे कि भाई कौन सा जो है वो किस तरह उसको सेटिस्फाई करता है, ठीक है। सो ये जो था यहाँ का आपका पूरा का पूरा ऑर्गेनिक जो है वो यहाँ पे खत्म हो जाती है, AS की ऑर्गेनिक, ठीक है। और यहाँ पे मैंने आपको सारा का सारा जो है ना वो तमाम AS की ऑर्गेनिक को एक क्रैश कोर्स में, थोड़ा सा लेक्चर लंबा है, मोस्ट यूजुअल हमारे इतने लंबे लंबे लेक्चर होते नहीं है, बट ये मैंने आज करवाना ही करवाना था। और बट इसमें यह है कि मैंने पास पेपर के क्वेश्चन भी नहीं कर पाए, वो अगर मैं क्वेश्चन भी करवा देता थोड़े से तो और ज्यादा टाइम लग जाता, घंटा ही वो लग जाता अभी, ठीक है। और सा तो इसको जो है वो आपने अब लास्ट देखना, तो ये आई एम श्योर आपको समझ आएगी। मैं ये वर्कशीट नीचे डिस्क्रिप्शन में ना ये सारी वर्कशीट मैं नीचे शेयर भी कर दूंगा, तो आप वहां से ना इसको डाउनलोड कर लीजिएगा, ठीक है। आई एम श्योर आपको अच्छी तरीके से समझ आ गया होगा, और अगली वीडियो में आपसे मुलाकात होगी। अगली अगली जो है ना वो अब हम बनाने वाले हैं इनऑर्गेनिक की करेंगे, ठीक है। तो अब इनऑर्गेनिक की हम करेंगे ट्यूसडे को क्लास होगी उसकी, तो वो मोस्ट प्रॉबली वीडियो जो है वो आपको यूट्यूब वालों को जो है ना थर्सडे तक मिल जाएगी, ठीक है, वेनसडे या थर्सडे को मिल जाएगी, ठीक है। सो आई एम श्योर आपने जो है वो जाते जाने से पहले प्लीज सब्सक्राइब करें, जितने भी आपके दोस्त वगैरह हैं उनके साथ भी शेयर करें ताकि मेजोरिटी स्टूडेंट्स जो है वो इससे इस्तेफादा हासिल कर सकें, ठीक है। अगली वीडियो में आपसे मुलाकात होगी, तब तक अपना और अपने गिरते वहाँ के लोगों का बहुत सारा ख्याल रखिएगा। और अगर अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें, और हमारे इंस्टाग्राम पर भी हमें फॉलो करना मत भूलिएगा। थैंक यू एंड अल्लाह हाफिज़।